Good afternoon, friends. Is my voice audible? Yes. If possible, please reply on the chat. Yes, audible. Am I audible? Yes, sir. Thank you. I got confirmation. Good afternoon, friends. Hi. This is Sahaj Patel from JDS Group of Companies. The first event that we have conducted with the help of renowned CA Zulfiyaz Bhai Shah. We have known him since quite long, and he is quite knowledgeable in the experience about this field related to MSME. Friends, we have been registered in MSME since past 30 years, and we have been availing lot of benefits. But in due to COVID-19 crisis, government has made lot of changes recently related to benefits, definition, and incentives and stimulus package that has been provided by government. So this is a very fantastic opportunity that we got by chance. And I would like to introduce Zulfiyaz Bhai. And I would like to share his experiences and professional contribution over the period of 23 years. ICAI since last 17 years as chairman and as RCM, treasurer, vice chairman of WIRC. Recently, he has also been nominated as member of committee on insolvency and bankruptcy code, ICAI New Delhi. Also, he has worked in national advisory committee, PR and CSR committee, management accounting committee of ICAI. He has been very active, and those of you are from Nagpur, I'm very sure that you are all aware about Zulfiyaz Bhai's contribution, right, spreading awareness, knowledge, and sharing his experiences related to MSME. So without taking much more time, I would like to straight away go ask Zulfiyaz Bhai to start this session. Yeah. Thank you, Saraj Bhai, and a very warm good afternoon, good evening to all of you, all my dear friends. And in fact, it's my pleasure and privilege to be associated with JDS Group since quite long. And the young and dynamic director of this JDS Group, Mr. Sahaj, is in touch with me since last so many years, and also recently he is communicating with me whenever there is a change in MSME or there is some issue regarding MSME. He always has a discussion with me, and कभी भी वो मौका नहीं छोड़ते, कुछ नया आया तो बिल्कुल पिन पॉइंट करते हैं कि विनफेज भाई इसमें कैसा है, इसमें प्रॉब्लम है. सो ही इज बीन वेरी एक्टिव एंड वेरी अपडेटेड ऑन द एमएसएमई इशू. एंड व्हेन ही रिक्वेस्टेड मी टू ऑर्गेनाइज वन सच वेबिनार विद मी एज अ स्पीकर, एंड आई ग्लैडली एक्सेप्टेड हिज इनविटेशन, एंड आई एम हियर बिफोर यू टू शेयर विद यू whatever knowledge I have gained since last 23 years in this field of MSME subsidies, incentives, and large and mega projects. So basically I am practicing in this field since last 23 years, and this MSME particularly is very close to my heart because I have done so many projects of this MSME units in the central India. And Jyotindra Patel, the managing director of this prestigious JDS Group, is very closely associated with us. I always respect him, his abilities, his hard working, and his eagerness to do something, to innovate the things, to update the things. He is always there. Aur unka hi ye ek brainchild hai Sahaj ka aur Jyotindra Bhai ka, ki aaj वेबिनार एक जेडीएस ग्रुप कंडक्ट कर रहा है. जितने लोग जेडीएस ग्रुप के साथ जुड़े हैं वो सब यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे एक जगह उन्होंने लाया है ताकि हम लोग नॉलेज शेयरिंग कर सके. कुछ नॉलेज मैं आपसे भी लेना चाहूंगा, ऐसा नहीं कि हर एक आदमी को पूरा पूरा ज्ञान आ जाता है. इट इज अ लर्निंग, इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस, यू नो, एंड आई एम स्टिल लर्निंग.
lot of things to be learned, and I also attend lot of webinars as a participant to gain more and more knowledge and share with the people with whom I am associated. So this is the thing. With this brief background, I welcome all the participants of this webinar organized by JDS Group, and we will have a very lively and fruitful interaction in the next 1 hour. And then we will have question answer session also. बहुत से questions already compiled होके मेरे पास आ चुके हैं, and I am glad to I will be more than happy to answer it as to the best of my knowledge. Try to convince what you want to know, clear your doubts. And with this brief background, I will start with the topic, the MSME. The redefined MSME, in fact, the its benefits and what are the stimulus packages given by the government. Basically, we will discuss and the new procedure for registration on the Udyam portal. So all these things we will cover in the next 1 hour, and then we will go for question answers and discussions. And if you have any suggestions or if you have any points to note, we are closely working with the MSME Ministry, Union Ministry at Delhi, and in fact I feel proud that the MSME Minister is from our city only, our own Nitinji Gadkari, who is having a very dynamic and far-sighted vision, and he is committed himself to change, to revamp this MSME Act, which is 14 years old. 2006 में ये एक्ट बना था, तब से लेके आज तक कितने चेंजेस आ गए, मे बी ऑन द टेक्नोलॉजिकल फ्रंट, मे बी ऑन द इन्वेस्टमेंट फ्रंट, मे बी ऑन द यू कैन से द मॉडल्स ऑफ ऑपरेंडी ऑफ द वर्किंग ऑफ द एमएसएमई, एवरीथिंग हैज चेंज्ड, द लेबर रिफॉर्म्स. सो इट नीड्स टू बी रिवैम अकॉर्डिंग टू द लेटेस्ट सिनेरियो, एंड यस फॉर्म्ड वन कोर कमिटी ग्रुप ऑल्सो फॉर द सजेशंस. That and we on the platform of various forums, industrial forums and the trading forums and the business forum, we are giving so many suggestions which we compile from many other people, individuals, and we submit it to the MSME Ministry. So this is the just happening at the MSME Ministry because of the minister himself taking keen interest in revamping the entire MSME Act and do something for MSME. MSME के लिए कुछ करने की भावना जो है वो खुद नितिन जी में है. वो चाहते हैं कि MSME सेक्टर खुद एक मजबूत बने, आत्मनिर्भर भारत की जो बात मोदी जी ने कही है उस दिशा में बढ़े. उसके लिए वो कई और भी चीजें आगे लाने वाले हैं और उसका बेनिफिट हम किस प्रकार से उठा पाए ये हमें समझने की जरूरत है, ये हमें ध्यान रखने की जरूरत है. तो ये इस वक्त की सबसे बड़ी, और अभी कुछ दिनों पहले तक एमएसएमई के बारे में कोई पूछता नहीं था. एक सर्टिफिकेट सबने निकाल के रख दिया था और उसके बाद लोग बोलते कि ठीक है यार एमएसएमई है कि नहीं है देखना पड़ेगा. मैंने कभी तो भी निकाला था उद्योग आधार कार्ड, बट आई डोंट नो वेदर आई एम एमएसएमई. बट सडनली आफ्टर दिस पेंडेमिक COVID-19, द एमएसएमई हैज बिकम द हॉट टर्म, हॉट टॉपिक. एवरीबॉडी इज टॉकिंग ऑफ एमएसएमई. क्या बेनिफिट है, लोगों को ये लग रहा है कि कुछ रेवड़ी बट रही है, कुछ प्रसाद बट रहा है एमएसएमई को. सब लोग एमएसएमई में आना चाहते हैं, लोग इंक्वायरी कर रहे हैं वेदर आई एम एलिजिबल एज एमएसएमई और नॉट. ट्रेडर आता है, किराने की दुकान वाला आता है, मैकेनिक आता है, गैराज वाला आता है, कॉन्ट्रैक्टर्स आते हैं, सब लोग पूछते हैं कि वेदर आई एम एलिजिबल फॉर एमएसएमई, व्हाट बेनिफिट आई विल गेट फ्रॉम द एमएसएमई. सो एग्जैक्टली वी वॉन्ट टू नो व्हाट बेनिफिट्स आर देयर. एमएसएमई रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आपको कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. सेल्फ डिक्लेरेशन पे एमएसएमई रजिस्ट्रेशन बन जाता है, पर उसके क्या बेनिफिट्स है और किस तरह से हमें उसे अवेल करना चाहिए, किस तरह से उसे उस बेनिफिट का फायदा उठाना चाहिए, ये हमें ध्यान में रखना है. इसके लिए हमको एक प्लानिंग करना होगा, एक अपडेशन रखना होगा, एक अच्छे कंसल्टेंट से कॉन्टेक्ट करके उससे समझना होगा कि आपकी फर्म को, आपके बिजनेस को किस प्रकार से उस एमएसएमई रजिस्ट्रेशन जो टैग लगा है आपकी फर्म को कि इट इज एमएसएमई यूनिट, तो क्या फायदा आप किस प्रकार से उठाना है ये जानना होगा. सो वी विल डिस्कस दिस in this my presentation, my slideshow. But before that, just to brief you what exactly MSME is and what is the share of the MSME in the nation's economy. You know, MSME is one of the most important sector
as far as the economy of India is concerned. 45% of the GDP is coming through economy, coming through MSME. 45% of India's GDP. उसमें से manufacturing sector 28% है और service sector 17% है. This is what the figures we are having with from MSME ministry. It may not be right, but 2% 4% here and there. फिर भी 40% का अगर किसी sector का contribution है Indian GDP में तो वो है MSME का. तो एक बहुत बड़ा field है और करीब 12 करोड़ लोगों को employment दे रहा है. 6.7 मिलियन जो पुराने एमएसएमई रजिस्टर्ड थे बिफोर 1 जुलाई 2020 वो 6.7 मिलियन के करीब यानी 7 करोड़ के करीब एमएसएमई रजिस्ट्रेशन थे और एम्प्लॉयमेंट जो है वो 12 करोड़ है. एक्सपोर्ट का जो प्रतिशत है वो 45% है. एक्सपोर्ट्स भी यूनिट जो है एमएसएमई के तो 45% एक्सपोर्ट का जो शेयर है वो एमएसएमई का शेयर है 45% to the total exports of India. You can see के कितना बड़ा एक share है MSME का. It can be called one of the lion's share in the country's growth and economy. So MSME sector को सरकार बिल्कुल neglect नहीं कर सकती जितना उसे मदद करने की जरूरत है. But what is happening today? You know COVID-19 pandemic जो आया, it has changed the landscape of the existing MSME world. पूरी सिस्टम जो है वो थोड़ी बिखर गई और इंडिया का जो एमएसएमई सेक्टर है वो प्राइम इम्पोर्टेंस का होने की वजह से हमें उसे किस प्रकार से इस स्थिति से उबारना है ताकि वो अपने बलबूते पे अपने पैरों पे आत्मनिर्भर बने और एक प्रॉफिट मेकिंग एमएसएमई यूनिट बने. इसके प्रयास सरकार द्वारा है. सॉफ्ट लोन भी दे रहे हैं. जो एनपीए अकाउंट हो चुके हैं उसके लिए भी एक उन्होंने स्कीम लाई है. जो प्रॉमिसिंग एमएसएमईज है उसके लिए भी उन्होंने एक इक्विटी की स्कीम लाई है. टेंडर्स के बारे में भी काफी चेंजेस किए हैं टू प्रमोट द एमएसएमई सेक्टर. कई चीजें हैं जो मैं आपसे डिस्कस करूंगा. सो जस्ट आई विल स्टार्ट विथ माई प्रेजेंटेशन बाई शेयरिंग द स्क्रीन. जस्ट अ मोमेंट आई विल जस्ट स्टार्ट विद द प्रेजेंटेशन एंड देन वी विल गो स्लाइड बाई स्लाइड and discuss each point so that आपको समझ में आए कि MSME actually क्या है और किस प्रकार से नया उद्यम registration होगा, किस प्रकार से इसके benefits हमें मिल पाएंगे. तो just give me 2 minutes, I will start with my presentation. So Saj bhai, you are able to see my screen presentation? Yes sir. Clear hai? Gulfez bhai, please start. Yeah, thank you. So, micro, small and medium enterprises and its underlying benefits. क्या है actually? Small and medium enterprises development bill बना था 2005 में, which was enacted in June 2006, was renamed as micro, small and medium enterprises development act 2006, जिसे short में हम MSMED act कहते हैं. और इसका मुख्य उद्देश्य है कि it facilitates the promotion and development of small and medium enterprises. स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस क्या है ये हम आगे देखेंगे. लेकिन दिस एक्ट केम इनटू फोर्स विद इफेक्ट फ्रॉम 2 अक्टूबर 2006. तो आप देख सकते हैं कि करीब 14-15 साल हो चुके हैं और ये एक्ट अभी भी जैसा बना था उस वक्त वैसा ही है. सिर्फ अभी 1 जुलाई से इसके अंदर में जो चेंज आया है वो है डेफिनेशन फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ द एमएसएमई एंटरप्राइजेस जो चेंज हो चुकी है. बाकी अभी भी पुराने क्लॉजेस है जिसे जिसका प्रोसेस शुरू है कि रीथिंकिंग एंड एक थॉट प्रोसेस है कि इसके अंदर में क्या क्या चेंजेस होना चाहिए. उसका पहले ड्राफ्ट आएगा पब्लिक डोमेन में, उस पर कमेंट्स मांगे जाएंगे, हम लोग उस पर कमेंट्स करेंगे. जो चीज हमें फेवरेबल नहीं लगती है स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए
उसके बारे में हम लिख सकते हैं जब वो ड्राफ्ट आएगा तो, लेकिन फिलहाल अभी 2006 का एक्ट अभी जारी है, वही अभी फोर्स में है। साइलेंट फीचर्स ऑफ द एक्ट क्या है कि सेटिंग अप ऑफ ए नेशनल बोर्ड फॉर एमएसएमईज, क्लासिफिकेशन ऑफ एंटरप्राइजेस, जैसे कि मैंने कहा कि आपका जो यूनिट है वो स्मॉल है, माइक्रो है या मीडियम है, ये किस प्रकार से तय होगा, ये इस एक्ट के अंदर जो डेफिनेशन दी गई है उस प्रकार से उसे तय किया जाएगा। एडवाइजरी कमिटीज टू सपोर्ट एमएसएमईज होती है, मेजर्स फॉर प्रमोशन डेवलपमेंट एंड एनहांसमेंट ऑफ एमएसएमईज, देयर आर वेरियस स्कीम्स टू कंट्रोल डिलेड पेमेंट टू एमएसएमईज, ये भी एक बहुत बड़ा एक बेनिफिट है कि एमएसएमई को डिलेड पेमेंट्स के लिए प्रोटेक्शन दिया गया इस एक्ट के अंदर में, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। एंड इनेक्टमेंट ऑफ रूल्स बाय स्टेट गवर्नमेंट्स टू इंप्लीमेंट द एमएसएमई एक्ट, सो दिस आर द इन ब्रीफ द सैलिएंट फीचर्स ऑफ द एक्ट। एंड व्हाट डज द एंटरप्राइज मींस, ये बहुत काम की चीज है, ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए स्लाइड पे कि एमएसएमई ब्रॉडली क्लासिफाइड इन टू कैटेगरीज, ये एक्ट कह रहा है, ये एक्ट के अंदर ब्लैक एंड व्हाइट में लिखा हुआ है, इट इज मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस एंड सर्विस एंटरप्राइजेस, ये दो ही प्रकार की एक्टिविटी अगर है देन यू कम अंडर द एमएसएमई। अगर मियर ट्रेडिंग फर्म है, ट्रेडर है, डिस्ट्रीब्यूशन सर्विसेस है, C&F है, वो एमएसएमई के अंदर नहीं आता, ये आप बिल्कुल क्लियर ध्यान में रखिए। लेकिन जो कॉन्ट्रैक्टर है, जो सर्विसेज देते हैं, सर्विसेज में भी अलोंग विद द गुड्स एंड लेबर या मियरली ऑन लेबर बेसिस किसी भी प्रकार की अगर सर्विस देते हैं, तो आप देखिए लास्ट लाइन इस स्लाइड की, द एंटरप्राइजेस एंगेज इन प्रोवाइडिंग और रेंडरिंग ऑफ द सर्विसेज। मुझे ये बताया गया कि मैक्सिमम यहाँ पे सर्विस प्रोवाइडर्स है इस सेमिनार के अंदर में, इस वेबिनार के अंदर में, और कुछ मैन्युफैक्चरर्स भी हो सकते हैं छोटे। तो मैन्युफैक्चरिंग की तो बिल्कुल क्लियर है कि अगर आप कोई एक्टिविटी प्रोडक्शन है आपका, कुछ गुड का मैन्युफैक्चरिंग है, कुछ वैल्यू एडिशन है जिससे उस प्रोडक्ट का फॉर्म चेंज हो रहा है, उसकी वैल्यू एनहांस हो रही है, उसकी क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, देन इट अमाउंट्स टू मैन्युफैक्चरिंग और प्रोडक्शन। और मैन्युफैक्चरिंग अगर है तो क्लियर कट एमएसएमई में आएगा, एज पर द डेफिनेशन वो क्लासीफाई होगा, वेदर इट इज एमएसएमई और whether it is micro, whether it is small or whether it is medium, and also similarly for service enterprises, service के लिए भी ये दिया गया है। तो जितने भी हमारे यहाँ पे contractors लोग हैं, contractors भाई साहब है जिनके units है, जो contract basis पे काम करते हैं, चाहे electrical contracts हो, civil contract हो या engineering contracts हो, they are eligible to be registered under MSME. This is very clear. There's no doubt. अब क्या है ये क्लासिफिकेशन देखिए, ऊपर का जो था एग्जिस्टिंग यानी अभी नहीं है, ये स्लाइड कुछ दिन पहले बनी थी, 30 जून के पहले की जो स्थिति थी उसे एग्जिस्टिंग आप समझिए, और रिवाइज जो नीचे दिया है विद इफेक्ट फ्रॉम 1 जुलाई 2020, वो डेफिनेशन इस प्रकार से चेंज हुई। पहले क्या था, पहले जिन्होंने एमएसएमई रजिस्ट्रेशन लिए थे वो उनके लिए क्राइटेरिया इस प्रकार था कि अगर वो मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस है और उसका इन्वेस्टमेंट 25 लाख के अंदर है, इन्वेस्टमेंट किस चीज में, इन्वेस्टमेंट प्लांट एंड मशीनरी और इक्विपमेंट्स, सर्विस एंटरप्राइजेस के इक्विपमेंट्स होते हैं, प्लांट एंड मशीनरी भी हो सकती है, मैन्युफैक्चरिंग में भी इक्विपमेंट्स हो सकते हैं, अगर उसका इन्वेस्टमेंट 25 लाख से कम है तो वो मैन्युफैक्चरिंग अगर है तो माइक्रो में जाएगा, उसका इन्वेस्टमेंट 10 लाख से कम है और वो सर्विस एंटरप्राइज है तो वो माइक्रो में जाएगा। स्मॉल के लिए क्या था, स्मॉल के लिए पहले था इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी और इक्विपमेंट 5 करोड़ के भीतर फॉर मैन्युफैक्चरिंग, एंड फॉर सर्विस एंटरप्राइजेस इन्वेस्टमेंट लेस देन ₹2 करोड़, तो स्मॉल यूनिट कहलाता था, स्मॉल स्केल यूनिट, माइक्रो स्केल यूनिट एंड मीडियम स्केल यूनिट। फॉर मीडियम स्केल क्या था, मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइजेस इन्वेस्टमेंट ग्रेटर देन 10 करोड़, और इन्वेस्टमेंट फॉर सर्विस एंटरप्राइजेस इन्वेस्टमेंट लेस देन 5 करोड़। ये 30 जून 2020 को इस डेफिनेशन का अंत हो गया, 14 साल के ऊपर ये डेफिनेशन चली है, 2006 से यही डेफिनेशन चलती है।
थोड़े बहुत माइनर कुछ चेंजेस हुए थे अमाउंट के, लेकिन यही डेफिनेशन थी। आज क्या स्थिति है, 1 जुलाई से स्थिति हो गई, टेबल नंबर 2 देखिए, मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस एंटरप्राइजेस। लोगों ने कहा, कॉन्ट्रैक्टर्स ने कहा कि सर आप क्यों भेदभाव करते हो, मैन्युफैक्चरर ने कहा आप हमको एक ही पल्ले में डाल दीजिए, तो एक ही पल्ले में डाल दिया है मैन्युफैक्चर एंड सर्विस, कोई भेदभाव नहीं, नो डिस्क्रिमिनेशन वेदर इट इज मैन्युफैक्चरिंग यूनिट और इट इज अ सर्विस एंटरप्राइजेस। Then what is the criteria now? Investment less than 1 crore and turnover less than 5 crore. यहाँ पे dual criteria लग गया है। पहले सिर्फ investment का criteria था, अब dual criteria है, investment के साथ turnover को भी इसमें ला लिया गया है। Because now turnover calculate और turnover को match करना या उसको verify करना काफी easy हो चुका है because of the GST. जीएसटी के इसमें आपका अगर लिंक हो जाए तो आपका टर्नओवर 2 मिनट के अंदर में कोई भी अधिकारी देख सकता है। इनकम टैक्स, जीएसटी और ये सब आपस में लिंक होने वाले हैं। इवन द एमएसएमई पोर्टल विल बी लिंक्ड विद द जीएसटीआईएन एंड द इनकम टैक्स डिपार्टमेंट। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड ऑथेंटिकेटेड इन वॉट एवर रजिस्ट्रेशन वी आर मेकिंग एज माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम। तो माइक्रो के लिए कर दिया इन्वेस्टमेंट लेस देन 1 करोड़ और टर्नओवर लेस देन 5 करोड़। स्मॉल के लिए कर दिया इन्वेस्टमेंट लेस देन 10 करोड़ एंड टर्नओवर लेस देन 50 करोड़। और मीडियम के लिए कर दिया इन्वेस्टमेंट लेस देन 50 करोड़ और टर्नओवर लेस देन 250 करोड़। तो ये इस प्रकार से बाइफर्केट हो, चाहे वो सर्विस हो चाहे मैन्युफैक्चर हो, यही क्राइटेरिया लगेगा, दोनों कंडीशन फुलफिल करना पड़ेगा। अगर इन्वेस्टमेंट 1.25 करोड़ का है, टर्नओवर 4 करोड़ का है, तो वो जाएगा स्मॉल में, नेक्स्ट कैटेगरी में हो जाएगा, क्योंकि इन्वेस्टमेंट इज लेस देन मोर देन 1 करोड़, 1.25 करोड़ का इन्वेस्टमेंट है किसी फर्म का, लेकिन टर्नओवर 4 ही करोड़ का है, वो जाएगा स्मॉल में। अगर इन्वेस्टमेंट 30 करोड़ का है और टर्नओवर 60 करोड़ का है, तो वो जाएगा मीडियम में, बिकॉज स्मॉल का क्राइटेरिया टर्नओवर 50 करोड़ के अगर ऊपर गया तो वो मीडियम में जाएगा। दोनों क्राइटेरिया आपको ध्यान रखना है और फुलफिल करना है। लेकिन रुकिए, एक चीज और ध्यान रखिए कि टर्नओवर विद रिस्पेक्ट टू एक्सपोर्ट्स विल नॉट बी काउंटेड इन द लिमिट्स ऑफ टर्नओवर फॉर एनी कैटेगरी ऑफ एमएसएमई यूनिट्स वेदर माइक्रो स्मॉल और मीडियम। मीन्स अगर आपका एक्सपोर्ट टर्नओवर है, टोटल टर्नओवर आपका 6 करोड़ रुपया है, जिसमें से एक्सपोर्ट टर्नओवर 1.5 करोड़ रुपया है, इन्वेस्टमेंट आपका 1 करोड़ रुपए का है, तो आप माइक्रो में आ जाएंगे, क्योंकि टर्नओवर जो है उसमें आपके टोटल टर्नओवर में से एक्सपोर्ट टर्नओवर को डिडक्ट करने के बाद जो डोमेस्टिक टर्नओवर बचेगा दैट इज अप्लीकेबल फॉर कैलकुलेटिंग द क्लासिफिकेशन लिमिट। सो आपको ये ध्यान रखना है, टर्नओवर एंड इन्वेस्टमेंट बोथ लिमिट are applicable to a single pan of business. अगर कोई कंपनी है जिसके 4 जगह फैसिलिटीज है बट उसका पैन एक ही है, एक ही कंपनी के अंदर वो काम करती है, यूनिट 1, यूनिट 2, यूनिट 3, यूनिट 4, चारों यूनिट की टोटल ली जाएगी और फिर इस क्राइटेरिया में लगाया जाएगा उसे और देखा जाएगा कि कहाँ क्लासिफाई होगी। सो पैन से लिंक कर दिया गया है एमएसएमई के डेफिनेशन। अब ये ध्यान रखिए, ये दोनों चीज आपकी फुलफिल होना चाहिए, इन्वेस्टमेंट टर्नओवर और उसमें एक्सपोर्ट टर्नओवर एक्सक्लूड हो जाएगा। तो आई थिंक दिस इज क्लियर, वी विल मूव अहेड। नाउ एक साथ से क्या हो गया, जो आपका पुराना रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट था उसके जगह अब आ गया उद्यम रजिस्ट्रेशन, वो था उद्योग आधार कार्ड, उद्योग आधार मेमोरेंडम UAM। अब उसके जगह सरकार ने बोला कि अब एक साथ से जो रजिस्ट्रेशन निकालना है हमें, वो उसे कहा जाएगा उद्यम रजिस्ट्रेशन। और उद्यम रजिस्ट्रेशन किसे निकालना है, ऑल एग्जिस्टिंग एंटरप्राइजेस रजिस्टर्ड अंडर ईएम पार्ट 2 और उद्योग आधार मेमोरेंडम शाल रजिस्टर अगेन ऑन द उद्यम रजिस्ट्रेशन पोर्टल। आपने अगर पहले निकाला है 30/6 के पहले, आपका पास वैलिड उद्योग आधार मेमोरेंडम है, फिर भी आपको री रजिस्ट्रेशन उद्यम में अंदर में कराना पड़ेगा।
कब कराना पड़ेगा, कभी भी करा सकते हैं। 31 मार्च 2021 तक की अवधि आपको दी गई है, 9 महीने का स्पैन आपको दिया गया है टू टेक आउट द न्यू रजिस्ट्रेशन विच इज नोन एज उद्यम रजिस्ट्रेशन। पोर्टल बन चुका है उसका, चैंपियंस पोर्टल नाम है। उद्यम रजिस्ट्रेशन में जाएंगे, चैंपियंस पोर्टल दिखेगा, उद्यम रजिस्ट्रेशन में आप लिंक क्लिक करेंगे, बहुत ही सिंपल फॉर्म है, आप खुद स्वयं कर सकते हैं उद्यम रजिस्ट्रेशन। उसके लिए आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है, आपके ऑफिस में बैठ के आप इजीली कर सकते हैं। और भी कोई दिक्कत अभी आएगी क्योंकि नया पोर्टल है, अभी हम लोग भी इसमें कर रहे हैं, हमारे क्लाइंट्स का तो कहीं अटक रहा है, नए वालों को ले रहा है, पुराने वालों को बोल रहा है कि वेलकम बैक टू यू। थोड़ी सी स्ट्रीमलाइन होने की है, लेकिन विद इन अ मंथ द सिस्टम विल गेट स्ट्रीमलाइन एंड स्मूदन अप एंड देन यू कैन गो फॉर योर री रजिस्ट्रेशन। अभी थोड़ा रुक के करिए क्योंकि अभी समय है, जिनके पास ऑलरेडी है, और जो आप नया यूनिट खोलना चाहते हैं उसे आज की तारीख में उद्यम रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। All enterprises registered till 30th June 2020, जिसके पास उद्योग आधार मेमोरेंडम था पुराना वाला 30 June 2020, shall be reclassified in accordance to the new notification। आपका reclassification हो जाएगा, पुरानी लिमिट कुछ भी रहे, अब आपको नई लिमिट नए फिगर्स डाल के ये re-registration करना है, जिससे आपका reclassification हो जाएगा। हो सकता है reclassification में सेम स्टेटस आए, आप स्मॉल थे तो स्मॉल में ही रहे, मीडियम है तो मीडियम में ही रहे, माइक्रो है तो माइक्रो में रहे, लेकिन चेंज भी हो सकता है, माइक्रो से स्मॉल में भी जा सकता है, स्मॉल से मीडियम में भी जा सकता है, मीडियम से स्मॉल में भी आ सकता है, और वाइस वर्सा, एनीथिंग कैन बी हैपन, देयर आर सो मेनी परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस। और क्या कहा गया, जैसे मैंने बताया कि सिंगल पैन विद डिफरेंट जीएसटी नंबर्स, कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी as well as collective turnover of an enterprises in various business linked to a single PAN shall be considered in order to decide category of unit। means मैंने आपको कहा कि GST number हर state का different है, आपका एक unit महाराष्ट्र में, एक MP में है, एक राजस्थान में है, एक गुजरात में है, GST number सबके different हो गए क्योंकि GST number सबको अलग अलग देते हैं, लेकिन PAN single रहेगा company का, unit गुजरात, यूनिट महाराष्ट्र, यूनिट मध्य प्रदेश, सबकी मशीनरी कंसोलिडेट करके देखी जाएगी, उसका कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट गिना जाएगा और कलेक्टिव टर्नओवर गिना जाएगा फॉर कैलकुलेटिंग द क्लासिफिकेशन वेदर माइक्रो स्मॉल और मीडियम। और इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी कहां से देखी जाएगी, इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी शॉल बी लिंक टू योर ITR ऑफ लेटेस्ट प्रीवियस ईयर फाइल अंडर इनकम टैक्स एक्ट। अब इसका मतलब यह है कि अंडर इनकम टैक्स एक्ट में जो आपने फाइल किया है वो लास्ट फाइल सभी लोगों का मार्च 2019 का होगा, मार्च 20 का अभी अभी जस्ट चालू हुआ है, अभी 98% लोगों ने अभी तक फाइल नहीं किया, 99% लोगों ने, क्योंकि अभी जस्ट चालू हुआ है, तो मैक्सिमम लोगों का जो इन्वेस्टमेंट है वो 31 मार्च 2019 के बेस पे जो आपने प्लांट एंड मशीनरी दिखाई है इनकम टैक्स के अंदर में, उस पे से आपका इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया डिसाइड होगा, इन्वेस्टमेंट की अमाउंट डिसाइड होगी, विच मींस दैट इन्वेस्टमेंट इन प्लांट एंड मशीनरी शॉल बी ऑन द WDV मेथड एंड नॉट ऑन ग्रॉस इन्वेस्टमेंट बेसिस। दिस इज व्हाट वी हैव इंटरप्रिटेड, वहां पे कुछ भी नहीं लिखा है, वहां पे ये लिखा है कि इट विल बी लिंक टू इनकम टैक्स रिटर्न of latest previous year file। अब income tax return जब file करते हैं तो ये ध्यान में हमारे आया कि वहाँ पे return down value ही जाती है, balance sheet में भले gross value fixed asset chart में जाती होगी, लेकिन return के अंदर में वहाँ पे WDV ही जाती है depreciation charge करने के बाद। तो इसका मतलब ये है कि WDV जो 2019 की है उस basis पे ये calculate होगा, लेकिन जो गवर्नमेंट का एम है, जहां तक मेरी समझ है, जहां तक मेरा डिस्कशन हुआ है कुछ अथॉरिटीज से, उनका ये उद्देश्य बिल्कुल लिखा, पर उन्हें ये ध्यान में नहीं आया कि इनकम टैक्स में उन्हें लगा कि पूरी वैल्यू जाती है, क्योंकि नए वालों को उन्होंने क्या दिया है, नए वालों को उन्होंने दिया है कॉस्ट ऑफ प्लांट एंड मशीनरी फॉर उद्यम रजिस्ट्रेशन शॉल बी इनवाइस वैल्यू लेस GST अप्लाइड देयर ऑन।
in case of new enterprises. Means invoice value and a gross value, original value without depreciation value. तो नए वालों के लिए दिया है क्योंकि नए वालों की तो अभी तक कोई रिटर्न फाइल नहीं होगी, जो अभी यूनिट डाल रहा है उसका क्राइटेरिया डिसाइड करने के लिए उन्होंने क्या कहा कि कॉस्ट ऑफ प्लांट एंड मशीनरी और उद्यम रजिस्ट्रेशन शॉल बी इनवॉइस वैल्यू लेस जीएसटी अप्लाइड देयर हो। 1 करोड़ की अगर मशीन है 18% जीएसटी है तो आपकी ग्रॉस ब्लॉक हो जाएगी या ओरिजिनल वैल्यू या इनवॉइस वैल्यू हो जाएगी 1 करोड़ रुपया। 1 करोड़ रुपए के हिसाब से आपका यहाँ पे डिसाइड होगा क्लासिफिकेशन, क्योंकि टर्नओवर तो जीरो होगा। तो न्यू यूनिट के लिए जो अभी चालू हो रहा है उसके लिए इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया पे वो डिपेंड होगा, क्योंकि अभी कोई सेल हुआ नहीं है, उसका इन प्रोसेस है, पर उसको तो उद्यम सर्टिफिकेट चाहिए क्योंकि बैंक भी मांगती है, अकाउंट खोलने के लिए लगता है, हर जगह लगता है उद्यम सर्टिफिकेट। तो इन दिस केस, लेकिन अब जो एग्जिस्टिंग है वहां पे आ गया कि इनकम टैक्स रिटर्न में जो वैल्यू डाली है, रिटर्न में वैल्यू जाती है WDV आफ्टर डिप्रिसिएशन। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक डिलेमा या कंफ्यूजन कई लोगों में है, कई फोन मुझे आते हैं, कई कंसल्टेंट्स के फोन आते हैं, CS के फोन आते हैं, कई इंडस्ट्री वालों के आते हैं कि सर ये कैसा है। तो जो हमने इंटरप्रेट किया कि हम आज की तारीख में अगर हमें कराना है इनकम टैक्स 2019 में हमने जो रिटर्न डाउन वैल्यू डाला है वो हम लेंगे। टर्नओवर ऑफ एक्सपोर्ट और सर्विसेज दोनों, अगर आपने कहीं सर्विसेज भी दिया है, एक्सपोर्ट सर्विसेज, फॉरेन में जाके आपने कोई सर्विसेज रेंडर किया है, तो वो भी एक्सक्लूड हो जाएगी आप टू डिटरमिन द कैटेगरी ऑफ द यूनिट, ये भी आपको ध्यान रखना। अब एक्सपोर्ट टर्नओवर को क्रॉस चेक किया जाएगा, वेरीफाई किया जाएगा विद इनकम टैक्स रिटर्न एंड जीएसटी रिटर्न्स फाइल्ड बाय द एप्लिकेंट यूनिट, क्योंकि अब वो पूरा इंटरलिंक करने वाले हैं, तो ये उनके लिए ऑनलाइन होगा वैलिडेट करने के लिए कि वेदर यू फाइल्ड द फिगर्स प्रॉपरली एंड करेक्टली, एंड ऑन द बेसिस ऑफ द इंटरलिंकेज दे विल बी एबल टू वेरीफाई योर टर्नओवर, your investment in plant and machinery, your export turnover, everything. तो आपको ध्यान रखना है। और एक चीज इसमें है कि enterprise can file its all manufacturing and all service activities in a single उद्यम registration. Means आपकी कंपनी है जो manufacturing 4 products अलग करती है, 4 divisions से अलग अलग product करती है, तो सबका एक ही उद्यम registration बने, चारों के अलग बनाने की आवश्यकता नहीं, या मैन्युफैक्चरिंग के साथ सर्विस भी देती है, दोनों एक्टिविटी करती है तो भी एक ही उद्यम बनेगा, उसमें मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विस दोनों आ जाएगा, क्योंकि अब मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस के लिए कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है कैटेगरी कैटेगराइजेशन के लिए, क्लासिफिकेशन के लिए, तो कोई दिक्कत नहीं जाएगी। आधार नंबर ऑफ प्रोप्राइटर कर्ता ऑफ HUM ऑथोराइज सिग्नेटरी इज मैंडेटरी फॉर उद्यम रजिस्ट्रेशन, उद्यम रजिस्ट्रेशन के लिए आधार कंपलसरी है, हर चीज आधार के बेस पे आपको OTP आएगा, आधार नंबर से आपका नाम वेरीफाई होगा, आपके KYC वेरीफाई होगा। तो आधार नंबर ऑफ द की पर्सन, प्रोप्राइटर रहे, कर्ता ऑफ HUF रहे, या डायरेक्टर ऑफ द कंपनी रहे, या पार्टनर ऑफ द LLP रहे, या पार्टनरशिप फॉर्म रहे, उसका आपको डालना है। सो दिस इज ऑल अबाउट द न्यू डेफिनेशन में उद्यम रजिस्ट्रेशन किस प्रकार। अब जो डेफिनेशन में प्लांट एंड मशीनरी बोला गया है उसमें क्या क्या आइटम आएगी, कई चीजें हैं। तो प्लांट एंड मशीनरी में उन्होंने कहा है कि एज पर प्रिवेलिंग अपेंडिक्स 1 ऑफ द इनकम टैक्स रूल 1962 अपेंडिक्स 1 में जो जो प्लांट एंड मशीनरी के अंदर में आइटम्स कवर किया है वो सब इसमें कवर होगी, वो ये आइटम्स कवर है। प्लांट एंड मशीनरी तो हेड है ही एक, उसके अलावा अगर मोल्ड्स है, अलग अलग प्रकार के मोल्ड्स है, तो मोल्ड्स भी उसमें आएंगे। एयर पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट है, वाटर पोल्यूशन कंट्रोल इक्विपमेंट है, सॉलिड वेस्ट कंट्रोल इक्विपमेंट है, लाइफ सेविंग मेडिकल इक्विपमेंट है, ये सब जो है एनर्जी सेविंग डिवाइसेस, ये सब जो है ये प्लांट एंड मशीनरी में आएगी। क्या आइटम नहीं आएगी, इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स नहीं आएगी, मीन्स जो इलेक्ट्रिकल वायरिंग है, स्विच है, सॉकेट्स है,
या अदर इलेक्ट्रिकल है, ट्रांसफॉर्मर्स है, ये सब चीजें उसमें नहीं आएंगे प्लांट एंड मशीनरी की डेफिनेशन कैलकुलेट करते हुए। वेल्स एंड ट्यूबवेल्स, अगर आप क्या जो बोरवेल है, ट्यूबवेल है, वाटर ट्रीटमेंट सिस्टम है, ये दिस आइटम्स आर कवर्ड अंडर बिल्डिंग। इनटेंजिबल एसेट्स से नोहाउ है, पेटेंट्स, कॉपीराइट्स, ट्रेडमार्क, लाइसेंसेस, फ्रेंचाइजी, एनी अदर कमर्शियल राइट्स ऑफ सिमिलर नेचर, ये चीजें उसके अंदर में नहीं आएगी प्लांट एंड मशीनरी। ships and like mainly used for dredging purposes, shipping industry में अगर ships वगैरह है और ये जो है dredging करते हैं अंदर sea में जाके, उसके लिए जो equipments है, vessels है, वो नहीं आएंगे। cost of pollution control device नहीं आएंगे, cost of research and development device नहीं आएंगे, cost of industrial safety device नहीं आएंगे, cost of such other items as may be specified by the notification। So बहुत clear है कि जो चीज प्लांट एंड मशीनरी के अंदर आएगी उसमें मेजरली मोल्ड्स और इलेक्ट्रिकल को बाहर रखा गया है, व्हीकल्स बाहर हो जाएगी, कॉस्ट ऑफ पोल्यूशन कंट्रोल डिवाइस अगर है तो बाहर हो जाएगी, फायर फाइटिंग इक्विपमेंट्स है तो बाहर हो जाएगी, वो नहीं आएगी। अब सबसे मेन चीज ये है कि क्या बेनिफिट्स हमें मिलेंगे। जब भी किसी से बात करते हैं, कोई क्लाइंट आता है, कोई नया बच्चा आता है, उसे हम जब कहते हैं कि अब एमएसएमई में आपको रजिस्ट्रेशन करा लेना है क्योंकि आप एमएसएमई के लिए एलिजिबल हो, तो सबसे पहले पूछता है कि सर इससे मुझे क्या बेनिफिट मिलने वाले हैं। तो बेनिफिट तो ऐसे कई स्पेसिफिकली लिखे नहीं है, लेकिन हमने कुछ ढूंढ के निकाले हैं जो यहाँ पे मैंने 15 पॉइंट्स के अंदर उसे सम्मिलित किए हैं, 15 पॉइंट्स जो मेरे ध्यान में आए। इसके अलावा भी कई बेनिफिट हो सकते हैं, अगर आपके ध्यान में आए तो आप प्लीज मुझे शेयर कीजिए, I will just accommodate it in my presentation. लेकिन जो 15 points मुझे ध्यान में आए वो मैंने यहाँ पे जो major points है वो यहाँ पे आपके सामने आपके point to point में discuss करना चाहता हूँ। सबसे पहला point है collateral free credit। आप सबने CGT MEC scheme के बारे में सुना होगा, जितने भी हमारे small units है या micro units है उसके लिए बहुत फायदे वाली क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट फॉर माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस कैन अवेल मैक्सिमम कोलैटरल फ्री क्रेडिट, फंड बेस, नॉन फंड बेस रहे, एलसी लिमिट रहे, बीजी लिमिट रहे, अप टू 200 लाख यानी 2 करोड़ फ्रॉम एलिजिबल इंस्टीट्यूशन। एलिजिबल इंस्टीट्यूशंस क्या है, नेशनलाइज्ड बैंक है, कोऑपरेटिव बैंक को भी अभी उसमें ले लिया गया है, इवन प्राइवेट बैंक है, एक्सिस बैंक, HDFC, ICICI, ये भी CGSTME के अंदर में आती है। तो CGTMSE में बेनिफिट यह है कि 2 करोड़ रुपए तक का अगर आपका आपको लोन लेना है तो उस पे कोई भी प्रकार की कोलैटरल सिक्योरिटी अपार्ट फ्रॉम द प्रिंसिपल सिक्योरिटी, सपोज यू आर सेटिंग अप वन स्मॉल स्केल यूनिट, तो जो बिल्डिंग है, जो प्लांट एंड मशीनरी है, वो तो आप प्रोजेक्ट कॉस्ट जो है आपका मान लो 2.5 करोड़ है या 3 करोड़ रुपए, 1 करोड़ आप डाल रहे हो, 2 करोड़ बैंक से ले रहे हो इस स्कीम के अंदर में, तो एडिशनल वो बोलते हैं ना कि और क्या दोगे, आपका मकान दे दो, एडिशनल प्रॉपर्टी मांगते हैं। फिर अगर फर्स्ट जनरेशन बिजनेस है और पापा के नाम से मकान है या जॉइंट प्रॉपर्टी में मकान है, पापा चाचा सब है और आप बिजनेस डाल रहे हैं, आपके पास बहुत टैलेंट है, आपको बहुत नॉलेज है, प्रोस्पेक्ट्स बहुत ब्राइट है कि आप बहुत अच्छा कर सकते हैं और आपके पास फंड्स नहीं है, तो आप वो बैंकर कहते हैं कि कोलेटरल सिक्योरिटी लेके आइए, आप हमको मकान दीजिए या और कोई दुकान दीजिए, कोई जमीन दीजिए, इसके अलावा फैक्ट्री के अलावा, तो आपके पास नहीं होती, आपका प्रोजेक्ट रुक जाता है, उसके लिए ये स्कीम जो है इसमें उन्हें क्रेडिट गारंटी फीस देना पड़ता है जो 1.25% के आसपास है। मान लो आप 2 करोड़ का ले रहे हैं तो आपको 2.5 लाख रुपए की फीस भरना पड़ता है क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन के लिए थ्रू बैंक, और आपको क्योंकि आपकी गारंटी क्रेडिट गारंटी फंड ट्रस्ट ले रहा है, अगर आपने पेमेंट नहीं किया, आपका अगर यूनिट अनफॉर्चुनेटली डिफॉल्ट हो गया, आपने पेमेंट नहीं कर पाए, तो बैंकर को कोई लॉस नहीं होगा, जो क्रेडिट गारंटी फंड है वो बैंकर को आपका इंडेमनीफाई कर देगा आपका जो भी अमाउंट है, फॉर दैट यू आर पेइंग द फीस। सो ये कोलेटरल फ्री क्रेडिट है जिसमें आपको कोई भी कोलेटरल या एडिशनल सिक्योरिटी देने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। बैंक वाले बहुत ज्यादा इच्छुक नहीं होते हैं, टू बी वेरी फ्रैंक एंड डिस्कस विद यू, बहुत ज्यादा इच्छुक नहीं होते स्कीम में जाने के लिए, लेकिन हमारा अगर प्रोजेक्ट बिल्कुल परफेक्ट है,
project report ठीक से बना है and if you are able to convince the banker on the bright prospect of your unit of your activity, then they can lend you under this CGT MSE scheme. So this is the benefit. MSME registration होना जरूरी है इसके. आपको उद्यम registration निकालना पड़ेगा. उसके बाद जाके बात करना. So this is first benefit. नहीं तो आपका हर बार काम रुक जाता है यार. Property मांग रहे bank वाले, property तो है नहीं. Property जो है वो dispute में है. मेरे चाचा और मेरे पापा वगैरह का झगड़ा चल रहा है, कोर्ट में है, या फिर मेरे पापा मना कर रहे हैं मेरा प्रॉपर्टी मैं नहीं दूंगा बैंक में. ये कई प्रॉब्लम सबने देखे है. 23 साल का जो मेरा अनुभव है इस फील्ड का, इसमें इस प्रकार की कई बार बात होती है, उसके लिए ये स्कीम. सेकंड बेनिफिट है प्रोटेक्शन अगेंस्ट डिले इन पेमेंट. ये आज की तारीख में बहुत बड़ा एक शस्त्र है फॉर एमएसएमई फॉर रिकवरी. जो रिकवरी नहीं होती यार, उधारी नहीं आ रही यार, पैसे फंसे हुए है, माल तो दे दिया पैसे नहीं निकल रहे, एक्स वाई जेड है, WCL है, ये है, MSEDCL है, और कोई इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, पेमेंट 6-6 महीने तक नहीं आ रहा है. आप एमएसएमई रजिस्ट्रेशन कीजिए. आपका अगर गुड्स एंड सर्विसेज एज पर योर एग्रीमेंट है और बायर ने उसे एक्नोलेज कर दिया है कि आपका ओके है, तो 45 दिन के अंदर आपको पेमेंट मिलना ही चाहिए बिकॉज यू आर एमएसएमई. अगर नहीं मिलता है देन यू कैन फाइल अ एप्लीकेशन अगेंस्ट दैट. समाधान पोर्टल में आप अप्लाई कर सकते हैं कि साहब मेरा इतने 6 महीने से पैसा ये कंपनी ने नहीं दिया है, मेरा ओके है, उन्होंने एक्नॉलेज किया है, एक्सेप्ट किया है, डीम्ड एक्सेप्टेंस है. डीम्ड एक्सेप्टेंस यानी 15 दिन तक अगर कोई कंप्लेंट नहीं है आपकी गुड्स एंड सर्विसेज में, तो आप वो डीम्ड एक्सेप्टेंस माना जाता है एमएसएमई एक्ट के अंदर में. और वो 15 दिन होने के बाद आपका बिल चालू हो जाता है, आपको 45 दिन के अंदर मिलना चाहिए जिस दिन से आपकी गुड्स और सर्विस उसको मिली. और नहीं मिलता है तो समाधान पोर्टल है, उसका बराबर केस फाइल करना पड़ता है. देयर इज अ सब जुडिशियल अथॉरिटी, जॉइंट डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्री इज द चीफ ऑफ दैट अथॉरिटी. ही कैन पास अ डिक्री, ही कैन पास अ ऑर्डर इन योर फेवर टू दैट बायर, प्लीज रिलीज द पेमेंट इमीडिएट. आपका वसूली का जो प्रॉब्लम है, जो अटक जाता है पैसा, रोलिंग जाम हो जाता है, वो एमएसएमई रजिस्ट्रेशन कराने का सबसे बड़ा फायदा है. 45 डेज मैक्सिमम, इसके बाद आपको डिसीजन लेना है. अगर आपने कई बार जाके वहां पे कोशिश की फिर भी आपका पेमेंट नहीं निकल रहा है, और 15 दिन पास हो गए और 1 महीना पास हो गया, यू कैन ऑलवेज अप्रोच द फैसिलिटेशन काउंसिल हेडेड बाय जॉइंट डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज इन एवरी डिस्ट्रिक्ट. हर जगह पे है, आप जरा पता कीजिए जाके, आपको उसकी जानकारी मिल जाएगी. ये दूसरा बेनिफिट है. उसके बाद है ट्रेड्स. ट्रेड्स क्या है? ये एकदम स्टॉक एक्सचेंज के जैसा है. ट्रेड रिसीवेबल डिस्काउंटिंग सिस्टम, उधारी वसूल करने के लिए है. ट्रेड रिसीवेबल यानी उधारी, आपकी जो यूनिट की उधारी बाकी है. एक तो 45 दिन वाला एक हथियार है आपके पास. दूसरा, अगर आपको इमीडिएट पेमेंट चाहिए, आपका कॉन्ट्रैक्ट है, आपने कॉन्ट्रैक्ट में अगर लिखा है कि मुझे पेमेंट 90 दिन में मिलेगा और साइन किया है सामने वाले ने, वो एग्रीमेंट किया, तो आपको 3 महीने के बाद उसका पैसा मिलेगा. उसके अगेंस्ट में आप अपील में फाइल नहीं कर सकते हो कि मुझे 45 डेज मिले, बिकॉज यू हैव एंटर्ड इनटू अ कॉन्ट्रैक्ट विद द बायर कि 90 डेज की साइट आपने दी है उसे. 90 डेज साइट दी है तो आपने तो पैसा दे दिया, बिल रेस कर दिया, आपने सर्विसेज दे दी, आपने माल भेज दिया, बिल रेस कर दिया, और आपको इमीडिएट पैसा चाहिए तो इस प्लेटफॉर्म पे जाइए. इस प्लेटफॉर्म पे आपका रजिस्ट्रेशन कराइए. एमएसएमई आर एलिजिबल टू गेट रजिस्टर्ड ऑन दिस ट्रेड्स प्लेटफॉर्म. और जो भी कॉर्पोरेट्स है, अदर बायर्स है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स है, पीएसयूज है, इनसे अगर आपका कुछ रिसीवेबल बाकी है उसका आप डिटेल वहां डालिए. वहां पे इन्वेस्टर होते हैं जो डिस्काउंट करके आपका 2000% डिस्काउंट करके 100 रुपए का बिल है तो 95 रुपए आपको इमीडिएट दे देंगे, जिससे आपका काम चलेगा. जो भी सिस्टम है वहां पे, जो भी रेट चल रहा है, जो भी सिनेरियो है उस वक्त, वो
उस हिसाब से आपको पैसा मिल जाएगा। जैसे बैंक ने एक प्रोडक्ट लाया था फैक्टरिंग कहते थे उसे, जिसमें एक कोई बड़ा आपका क्लाइंट है जिससे आपका रेगुलर ट्रांजेक्शन है, उसका अकाउंट अलग करके उसका बिल रेस करो, उसके अगेंस्ट में आपको इमीडिएट पैसा देते थे, वो फैक्टरिंग प्रोडक्ट था। उसी प्रकार ये ट्रेड्स का सिस्टम, ट्रेड रिसीवेबल डिस्काउंटिंग सिस्टम, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म, इनवॉइस एक्सचेंजेस ऑफ एमएसएमई थ्रू ऑटो ऑप्शन मैकेनिज्म, ऑप्शन होता है और आपको पैसा इमीडिएट मिलता है, कॉम्पिटेटिव मार्केट रेट पे मिलता है। तो आपको इमीडिएट कैश अगर रहे तो आपको ट्रेड रिसीवेबल डिस्काउंटिंग सिस्टम पे जाके उसका पूरा प्रोसीजर करना पड़ेगा। देन फॉर एक्सपोर्टर इंटरेस्ट इक्विलाइजेशन स्कीम 5% पर एनम, एमएसएमई एक्सपोर्टर अक्रॉस ऑल देयर मर्केंटाइज, ये 31 मार्च 2021 तक बढ़ चुकी है। यानी ये स्कीम ऐसी है कि जिससे एमएसएमई एक्सपोर्टर्स को फायदा होता है। स्कीम के डिटेल्स साइट पे दिए हुए हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं। जो भी एक्सपोर्ट में इंटरेस्ट रखता है उसके लिए बहुत ही फायदे की चीज है, 5% तक का बेनिफिट उसे मिलता है इस स्कीम के अंदर। देन फिफ्थ पॉइंट इज क्रेडिट फैसिलिटेशन थ्रू बैंक, NSIC has entered into MOU, आपने NSIC का नाम सुना होगा, National Small Industries Corporation, ये नागपुर में भी है और भी जगह पे इसके offices है, बड़े सेंटर में हर जगह पे, यहाँ पे आप अप्रोच कर सकते हैं। उन्होंने काफी नेशनलाइज और प्राइवेट सेक्टर बैंक के साथ MOU किया गया है, it comes under MSME Ministry, National Small Industries Corporation, और वो आपके लिए अरेंज करेंगे कि आपको क्या चाहिए। आपको NSIC में अप्लाई करना है बिकॉज यू आर MSME, तो NSIC को उन्होंने आपको सपोर्ट करने के लिए बनाई है, MSME को सपोर्ट करने के लिए। आपको क्रेडिट सपोर्ट जो मिलना चाहिए फ्रॉम बैंक्स एंड फॉर द MSMEs, वो NSIC आपके लिए अरेंज करेगा। टर्म लोन चाहिए, टर्म लोन देगा, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट चाहिए, ओपन कैश क्रेडिट चाहिए, ओवरड्राफ्ट अगेंस्ट बुक डेट चाहिए, बिल डिस्काउंटिंग फैसिलिटी चाहिए, गारंटीज चाहिए, LC, फॉरेन बैंक गारंटीज, फॉरेन लेटर ऑफ क्रेडिट क्या चाहिए, हर चीज आपको NSIC के थ्रू भी मिल सकती है बिकॉज यू आर MSME। आपको 10 बैंक में जाने की जरूरत नहीं है, ये बैंक ने नहीं बोला तो आप दूसरे बैंक में जाओगे, फिर तीसरे में जाएंगे, उससे अच्छा आप NSIC में भी जा सकते हैं, जहाँ से वो देखेंगे कि आपका प्रपोजल कौन से बैंक के लिए सूट होता है, बिकॉज दे हैव MOU विद सो मेनी नेशनलाइज एंड प्राइवेट बैंक्स, एंड फ्रॉम देयर फैसिलिटेशन यू कैन गेट द क्रेडिट फैसिलिटी। So this is the another benefit, fifth benefit. Then there is a technological upgradation support, credit link capital subsidy for technology upgradation, provides an upfront capital subsidy for upgrading technology for new or existing MSMEs. इसमें 1 करोड़ रुपए तक की अगर आपने कोई instrument, equipment या machine ली हुई है और उसपे bank finance किया हुआ है, then you can avail 15 lakh, central government की स्कीम है, बहुत ही पॉपुलर स्कीम है, इसमें आपको बैठे बैठे आपके अकाउंट में 15% आ जाता है, मैक्सिमम 15 lakh, यानी आपने 1.25 करोड़ की मशीन ली तो आपको 15% नहीं मिलेगा, इसकी मैक्सिमम 15 lakh से तो 15 लाख ही मिलेगा, 90 लाख की मशीन लिया है तो 15% यानी 13,50,000 रुपये आपको मिलेगी। दिस इज कैपिटल सब्सिडी फॉर अपग्रेडिंग टेक्नोलॉजी, इसका बहुत बड़ा पोर्टल है, इसके ऊपर जाके आप इसकी जानकारी लीजिए, कोई अच्छे कंसल्टेंट से मिलके इसकी एप्लीकेशन आप फाइल कर सकते हैं। इफ यू हैव परचेस्ड सम इक्विपमेंट्स और न्यू मशीनरी और फॉर अपग्रेडिंग द टेक्नोलॉजी, ये आपको एक अलग बेनिफिट। उसके बाद ISO स्टैंडर्ड, आजकल टेंडर में भी ISO लगता है, ISO 9000, ISO 14001, जो भी टेंडर किया है, तो हर एक सर्विस फॉर्म हो या सर्विस एंटरप्राइज हो या मैन्युफैक्चरिंग एंटरप्राइज हो, सबको ISO लेना जरूरी हो गया है, क्योंकि कई टेंडर में कंडीशंस रहती है, कई वर्क के लिए कंडीशंस रहती है कि आपकी फॉर्म ISO है क्या, तो हम आपको कॉन्ट्रैक्ट देंगे। तो दिस इज द थिंग, इसमें आपको 75,000 रुपीज तक रिएम्बर्स होता है, क्योंकि ISO की जो फीस लगती है वो हमें देना पड़ता है और उसका रिएम्बर्समेंट 75% या मैक्सिमम 75,000 रुपये MSME मिनिस्ट्री करती है और माइक्रो एंड स्मॉल एंटरप्राइजेस, इसमें मीडियम को नहीं रखा गया, सिर्फ माइक्रो एंड स्मॉल, लेकिन अब माइक्रो एंड स्मॉल की भी डेफिनेशन काफी बड़ी हो चुकी है, 50 करोड़ तक का टर्नओवर है और 20 करोड़ तक की मशीन्स है, तो बहुत बड़ा टर्नओवर है आपके पास, तो
तो उसमें भी आप ये ले सकते। क्रेडिट रेटिंग सपोर्ट, क्रेडिट रेटिंग भी कराना पड़ता है जब भी आप लोन लेते हैं, तो एक्सटर्नल क्रेडिट रेटिंग एजेंसी से आपको लोन करना पड़ता है। कभी 5 करोड़ के ऊपर के लोन के लिए तो कंपलसरी है, कभी कभी उसके नीचे भी बैंक असिस्ट करती है, तो उसमें मैक्सिमम 40,000 तक की फीस वो रीएम्बर्स करते हैं बिकॉज यू आर एमएसएमई। ये सब अनगिनत बेनिफिट है, अगर सबको अगर मिला लोगे तो बहुत बड़ा अमाउंट हो जाएगा, ये बेनिफिट है। एनर्जी कंजर्वेशन सपोर्ट, अगर आपका यूनिट एमएसएमई रजिस्टर्ड है आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल में कंसेशन मिलेगा। आपको एक एप्लीकेशन देना पड़ेगा अलॉन्ग विथ योर एमएसएमई रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, अभी जो उद्यम सर्टिफिकेट है वो लगाना पड़ेगा आज करना है तो। पहले अगर ऑलरेडी दे चुके हैं तो आपको ऑलरेडी सब्सिडाइज बिल आते हैं, 1-1.5 रुपया पर यूनिट की कटौती शायद अभी चल रही है महाराष्ट्र फॉर ये। अगर आप एमएसएमई में नहीं है, दूसरा लार्ज यूनिट है या एमएसएमई रजिस्ट्रेशन नहीं कराया आपने, तो आपको बिल ज्यादा आएगा। दिस इज द अनदर सपोर्ट फॉर एमएसएमई। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, बैंक्स के लिए एमएसएमई को प्रायोरिटी सेक्टर में रखा गया है, जिसमें बैंक को मिनिमम 7.5% उनका प्रायोरिटी सेक्टर के लिए ईयर मार्क रखना पड़ता है, और प्रायोरिटी सेक्टर में होने की वजह से एमएसएमई को एट लेसर रेट ऑफ इंटरेस्ट, रेट ऑफ इंटरेस्ट में करीब 3% का फर्क आता है। नॉर्मल यूनिट अगर आपने एमएसएमई रजिस्टर नहीं किया है, नॉर्मल यूनिट है विदाउट एमएसएमई रजिस्ट्रेशन, ट्रेडिंग यूनिट है उसका रेट देखिए और एमएसएमई रजिस्टर्ड का रेट देखिए, दोनों में 2.5-3% का इंटरेस्ट रेट में फर्क पड़ेगा। तो दिस इज प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। रेट ऑफ इंटरेस्ट का जो बेनिफिट है वो भी बहुत बड़ा है। मान लो आप 1 करोड़ रुपए की लिमिट यूज कर रहे हो तो हर साल अगर आपका 3 लाख रुपए बचता है 3% बिकॉज ऑफ दिस एमएसएमई रजिस्ट्रेशन, तो आपको 10 साल में 30 लाख रुपए बच रहे हैं उसके अंदर। ये बेनिफिट नहीं है तो क्या इनडायरेक्ट बेनिफिट, आप सोचिए ना, अगर आप नहीं कराते एमएसएमई में रजिस्ट्रेशन तो आपको 12% से लगेगा, एमएसएमई में कराया तो 9.5% से लग रहा है, 9.30% से लग रहा है, 9% भी अगर क्रेडिट रेटिंग अच्छा है तो 9% से भी लग रहा है। तो काफी बेनिफिट्स काफी है, ऐसा नहीं है कि क्या बेनिफिट्स नहीं है, देखना चाहे तो काफी बेनिफिट्स। बार कोडिंग अगर आप कोई आइटम्स को करते हैं उसकी जो फीस है वो भी 75% उसकी वन टाइम फीस, रजिस्ट्रेशन फीस और एनुअल फीस 3 साल के लिए फर्स्ट ईयर, वो भी आपको रीएम्बर्स करते हैं एमएसएमई मिनिस्ट्री। ये सब हमको जानकारी नहीं रहती या हमारे पास समय नहीं रहता, ये हमारे आखिरी लिस्ट पे आता प्रायोरिटी के, इसलिए सब छूट जाता है जो अदरवाइज हमें मिलता है और हमारी बॉटम लाइन बढ़ाने में काम आएगा। अगर आपका इलेक्ट्रिक का बिल महीने का अगर 10,000 रुपए भी कम आ रहा है बाय वर्च्यू ऑफ दिस एमएसएमई सर्टिफिकेट, तो 1,20,000 आपका साल का बढ़ रहा है तो उतना प्रॉफिट बढ़ रहा है। अगर आपका इंटरेस्ट रेट 3% से कम हो रहा है और आपको फायदा मिल रहा है 2-3 लाख रुपए का, तो आपका प्रॉफिट मार्जिन वैसे ही बढ़ रहा है। ये सब चीज हम ध्यान में नहीं लाते हैं, हमें लाना चाहिए। हमें अच्छा एक प्लानिंग करके, एक अच्छा दिमाग में रख के उसकी एक सिस्टम बनाना चाहिए कि ये सब बेनिफिट मेरे को मिल सकते हैं, आई एम एलिजिबल फॉर दिस एंड आई विल अवेल दिस। कहीं अटक गए तो काफी लोग बैठे गाइड करने के लिए, आपको किसी के पास भी आप जा सकते हैं, गाइड करा सकते हैं, सर इसमें कैसा करना, ये कैसा करना। देयर आर सो मेनी पीपल जिन्होंने लिया है उनको भी मालूम रहता है, तो प्रॉपरली होना चाहिए। रॉ मटेरियल असिस्टेंस स्कीम है, 12th नंबर का बेनिफिट देखिए एनएसआईसी, दिस इज अपार्ट फ्रॉम कैश क्रेडिट लिमिट, टर्म लोन, ये सब आपकी अलग चीज हो गई। अगर आपको कोई ऑर्डर मिल गया सडनली, उसमें बहुत सारा रॉ मटेरियल लग रहा है, आपको पेमेंट 90 दिन में मिलने वाला है, तो आपके पास ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग बिजनेस है उसके लिए लिमिट बराबर चल रही है, अब एडिशनल रॉ मटेरियल लाने के लिए पैसा लगेगा तो एनएसआईसी के पास जाइए, चाहे इंडिजिनियस मटेरियल हो या इम्पोर्टेड रॉ मटेरियल हो। इम्पोर्टेड तो हम अभी कम करना चाह रहे हैं, आत्मनिर्भर बनना चाह रहे हैं, फिर भी अगर इम्पोर्टेड पार्ट्स लाके हम मेड इन ओरिजिन जो है मेड इन इंडिया करें उसे, तो भी क्या खोटा है, हम लोग यहाँ ही बनाए सब, सिर्फ पार्ट्स थोड़े बहुत बाहर से लाना पड़े लाए, वो भी थोड़े दिन बाद हम ही बनाएंगे। आत्मनिर्भर की जो बात है बहुत अच्छा कंसेप्ट है, धीरे धीरे ये अच्छा चालू होगा, लेकिन ये रॉ मटेरियल असिस्टेंस स्कीम भी आप ले सकते हैं जिसमें आपको 90 दिन के बाद पेमेंट एनएसआईसी को करना है। एनएसआईसी आपको तुरंत 90 दिन का रॉ मटेरियल प्रोक्योर करने के लिए पैसा देगा।
सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन स्कीम. अब आप देखिए ये सिंगल लार्जेस्ट बायर गवर्नमेंट जो है सिंगल लार्जेस्ट बायर है वैरायटी ऑफ गुड्स और विद अ व्यू टू इंक्रीज द शेयर ऑफ परचेसर्स फ्रॉम द स्मॉल सेक्टर. परचेस प्रोग्राम बनाया है अभी करीब 25% से 30% कंपल्सरीली गवर्नमेंट प्रोक्योरमेंट जो है वो एमएसएमई से लेना पड़ेगा ये दिया गया है और अभी नए एक्ट के अंदर में वो बढ़ने वाला है वो परसेंटेज बढ़ने वाला है हो सकता है 50% कर दे कि जितना गवर्नमेंट में लग रहा है वो एमएसएमई सेक्टर से 50% लेना कंपल्सरी है. तो जो मल्टीनेशनल्स है या जो बड़े बिग कॉर्पोरेट्स है उसके साथ एमएसएमई को एक लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगा. आज एमएसएमई को कई अगर एमएसएमई सर्टिफिकेट है आपके पास आपको टेंडर कई बार फ्री मिल जाता है जिसकी टेंडर भरने का डॉक्यूमेंट 5,000 या ऑनलाइन फीस रहती है वो भी वे होती है. कई बार अर्नेस्ट मनी में एग्जेम्पशन मिलता है या सब्सिडाइजेशन हो जाता है कम भरना पड़ता है अर्नेस्ट मनी. उसके बाद जेम पोर्टल जो है गवर्नमेंट ई मार्केटिंग पोर्टल उस पर भी आप रजिस्ट्रेशन करा के वहां पे अगर आपको कोई रिक्वायरमेंट गवर्नमेंट की है और आपसे मैच हो रहा है आपके प्रोडक्ट से तो आपको वही के वही बैठे बैठे जेम पोर्टल पे आपके सौदा हो जाएगा और पेमेंट 45 डेज के अंदर मिल जाएगा. ये सब बेनिफिट्स नहीं है तो क्या है सिंगल पॉइंट रजिस्ट्रेशन स्कीम. टेंडर पार्टिसिपेशन में भी आपको प्रायोरिटी दी जाएगी. अगर टेंडर बीड हो रहा है एमएसएमई और लार्ज दोनों का रेट इक्वल है टेक्निकल क्वालिफिकेशन इक्वल है सब में इक्वल मार्क्स आ रहे हैं तो प्रायोरिटी दी जाएगी एमएसएमई. तो दिस इज द बिगेस्ट एडवांटेज बिकॉज एमएसएमई की जो कॉन्ट्रीब्यूशन है हमारे इकोनॉमी के लिए भारत की इकोनॉमी के लिए भारत की अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा अहम भूमिका है. 40% के आसपास की हमारा कॉन्ट्रीब्यूशन है एमएसएमई का. तो उसके लिए निश्चित तौर पर सरकार ने कुछ सोचा है कुछ करना चाहती है और कई प्रकार की रियायतें देना चाहती है जिसका बेनिफिट उठा के एमएसएमई और मजबूत हो. इसलिए हमें एमएसएमई सर्टिफिकेट निकालना जरूरी होता है. जगह अगर आपको इंडस्ट्रियल यूनिट डाल रहे 14 नंबर का पॉइंट देखिए स्टैम्प ड्यूटी एंड रजिस्ट्रेशन फीस पूरी माफ. आप एमआईडीसी में अगर 1 करोड़ रुपए की जगह ले रहे हैं या और कोई इंडस्ट्रियल लैंड ले रहे हैं इंडस्ट्रियल लैंड होना चाहिए. अगर आप खेती ले रहे हैं और बाद में एनए करके उसको इंडस्ट्री डालोगे तो खेती की रजिस्ट्री करने के लिए नहीं मिलेगा. अगर इंडस्ट्रियल प्लॉट ले रहे हो तो आपको पूरी स्टैम्प ड्यूटी माफ है. 100 रुपीज के स्टैम्प पेपर पे आपकी सेल्डेड या लीज डीड बन जाएगी. आज स्टैम्प ड्यूटी कितनी है 7.5-8% लगती है. 1 करोड़ की जमीन लो 7-8 लाख रुपए आपको स्टैम्प ड्यूटी का खर्चा करना पड़ता है. वो पूरी वे हो जाती है बिकॉज यू आर एमएसएमई यू आर मैन्युफैक्चरिंग यूनिट यू आर सर्विस यूनिट. सर्विस के लिए भी है आप एमआईडीसी इंडस्ट्रियल प्लॉट लो आपको मिलेगा. रजिस्ट्रेशन फीस भी वे हो जाती है. दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट एडवांटेज. और इंसेंटिव्स है 15 नंबर का पॉइंट देखो. ऑलमोस्ट ऑल स्टेट गवर्नमेंट्स ऑफर सब्सिडी इन द फॉर्म ऑफ वेरियस इंसेंटिव्स टू एमएसएमई फॉर प्रमोशन ऑफ इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इन द स्टेट. चाहे वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट हो एमपी गवर्नमेंट हो छत्तीसगढ़ हो गुजरात हो यूपी हो हर स्टेट की अपनी इंडस्ट्रियल पॉलिसी होती है जिसके अंदर में सब्सिडी होती है फॉर एमएसएमई. और आज की तारीख में मैं आपसे ये शेयर करना चाहता हूँ कि महाराष्ट्र की जो पैकेज स्कीम ऑफ इंसेंटिव्स है 2019 इट इज वन ऑफ द बेस्ट पॉलिसी अमंगस्ट ऑल द स्टेट्स. इंटर स्टेट कॉम्पिटिशन लगी है कि हमारे यहाँ ज्यादा उद्योग लगना चाहिए हमारे ज्यादा यूनिट्स आना चाहिए हमारे यहाँ ज्यादा सर्विस इंडस्ट्रीज आना चाहिए हमारे ज्यादा सर्विस प्रोवाइडर्स आना चाहिए ताकि हमारे राज्य का उद्धार ज्यादा हो हमारे राज्य का इंडस्ट्रियल ग्रोथ ज्यादा तेजी से बढ़े. हर इसमें होड लगी हुई है. आज आंध्र प्रदेश में जब चंद्रबाबू नायडू थे 4 बार वो कोरिया गए और कोरिया का जो कार बनाने का यूनिट है वो सब स्टेट भिड़े हुए थे उसपे जो किया या जो कार बन रही है अभी हैदराबाद के पास वो उन्होंने वहां पे लाया. उन्होंने क्या क्या एग्जेम्पशन दे दिए कि 5 साल तक आपको कोई टैक्स नहीं लगाएंगे ये नहीं बहुत चीज करके पूरा 6,000 करोड़ रुपए का यूनिट लग चुका है. तो 6,000 करोड़ का जब यूनिट लगता है तो उसके साथ 15-20 करोड़ वाले 50 यूनिट लग जाते हैं एनसीलरीज बोलते हैं. तो उस पट्टे का पूरा इंडस्ट्रियल ग्रोथ होता है उससे रोजगार बढ़ता है एम्प्लॉयमेंट बढ़ता है सर्विस प्रोवाइडर्स बढ़ते हैं सर्विस कॉन्ट्रैक्टर्स बढ़ते हैं सभी चीज बढ़ती है. तो इम्पैक्ट देखिए
इसलिए इंसेंटिव्स भी होते हैं, कई इंसेंटिव्स है। अगर आप महाराष्ट्र में एमएसएमई यूनिट मैन्युफैक्चरिंग लगाते हैं, 100 रुपए लगाते हैं, या मान लो 5 करोड़ रुपए का यूनिट आप लगा रहे हैं, तो आपको 4 करोड़ रुपए वापस मिलते हैं विदर्भ के अंदर 10 साल में, 40 लाख प्रति ईयर। ऐसी स्कीम है इंसेंटिव्स की, लेकिन आपको यूनिट चलाना पड़ता है 15 साल में। आप सब्सिडी लेके यूनिट बंद कर दिए ऐसा नहीं चलता है। यूनिट वो आपके साथ एग्रीमेंट होता है गवर्नमेंट, तो यू हैव टू बी वेरी केयरफुल एंड नो ऑल दिस थिंग्स। मुझे सहज भाई हरदम बोल रहे थे कि भाई कई लोग बोलते हैं क्या फायदा यार करा के एमएसएमई का, नहीं कराना हम क्या करने आए एमएसएमई। ये देखिए आपके सामने मैंने रखा हुआ है, ये तो अभी 15 पॉइंट है, और भी ढूंढेंगे तो कई पॉइंट्स निकलेंगे, और आने वाले समय में और भी पॉइंट्स बढ़ने वाले की क्या क्या बेनिफिट्स है। दिस इज नॉट समथिंग विच इज वी शुड बी लेट ऑफ, वी शुड ग्रैब इट, ग्रैब दिस अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग इन एमएसएमई। तो दिस वॉज माई सेकेंड पार्ट ऑफ द प्रेजेंटेशन। नाउ स्टिमुलस पैकेज की बात जो की है, 20 लाख करोड़ रुपया गवर्नमेंट ने डिक्लेयर किया है कोविड-19 के अंदर। जैसे ही डिक्लेयर किया, लोगों के फोन आना चालू हुए कि हमको क्या मिल रहा, हमको क्या मिल रहा। भाई गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट ने पैकेज बनाया है, कोई डायरेक्ट ऐसा पैसा बांटने वाला पैकेज नहीं है। सर्टन स्कीम्स, उस स्कीम के अंदर आपको जाके अपने आप को उसमें ढालना पड़ेगा, बैठाना पड़ेगा, तो आपको मिलेगा। और वो कोई ये नहीं है, सब्सिडी नहीं है, इट इज अ लोन, सॉफ्ट लोन है, 7.5% में लोन मिल रहा है, ये उन्होंने दिया है। तो स्टिमुलस पैकेज में 5 पिलर्स थे जो 13 मई 2020 को उन्होंने अनाउंस किए थे, जिसमें इमरजेंसी क्रेडिट लाइन जो है ये सबसे बड़ा एक एलोकेशन 3 लाख करोड़ का उसके लिए किया गया। एक सेकंड है सबऑर्डिनेट डेट, जिसके लिए 20,000 करोड़ का एलोकेशन सरकार ने किया। थर्ड है फंड ऑफ फंड, जिसके लिए 10,000 करोड़ का अलग फंड इक्विटी फंडिंग सपोर्ट के लिए बनाया एमएसएमई से। उसके बाद ग्लोबल टेंडर से 200 करोड़ के तक के जो टेंडर है वो सिर्फ डोमेस्टिक एमएसएमई को ज्यादा अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए, इसलिए उसका ग्लोबल टेंडर नहीं किया जाएगा। 200 करोड़ रुपए तक का जिसका अमाउंट है जिस टेंडर का, उसे वो लोकल मींस नेशनल लेवल पे ही रखेंगे, जिसमें एमएसएमई को एक अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा टू पार्टिसिपेट। अगर मल्टीनेशनल आ जाएंगे तो आप उसके कम्पीट नहीं कर सकते, उनकी इंफ्रास्ट्रक्चर, उनकी स्ट्रेंथ, उनके मीन्स, उनके रिसोर्सेस, उससे छोटा एमएसएमई नहीं कर पाता है, रेट उतना नहीं दे सकते, रेट तोड़ देते हैं। ये जो थी, ये सब मिसमैच जो था, एमएसएमई जहाँ बिल्कुल दब जाता था, उसे उठाने के लिए ग्लोबल टेंडर्स को बैन कर दिया गया अप टू ₹200। और फिफ्थ है ऑल एमएसएमई रिसीवर फ्रॉम गवर्नमेंट सीपीएससी टू बी रिलीज्ड इन द नेक्स्ट 45 डेज। ये 13 मई को ऐलान किया था, तब से ये 45 दिन में जिसके अटके हुए पैसे, सबको ऑर्डर दिया गया, सबको निर्देश दिए गए कि ये अननेसेसरी किसी का पैसा नहीं अटका के रखना, इलॉजिकली विदाउट एनी लॉजिक आपने किसी का पैसा रोकना नहीं है, एमएसएमई का रोकना बिल्कुल नहीं। अब ये डिटेल में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि ईसीएलजीएस यानी क्या, अंडर स्टिमुलस पैकेज, ये गवर्नमेंट ने स्कीम है, सिर्फ इसमें एग्जिस्टिंग बोरोवर को मिलेगा। अगर आपकी एग्जिस्टिंग लोन्स है, अगर आपकी एग्जिस्टिंग फैसिलिटीज है, तो ही आप इस स्कीम के अंदर एलिजिबल है, जिसमें आपको मान लो आपकी अभी आज की तारीख में 1 करोड़ रुपए की फैसिलिटीज है, टर्म लोन और सीसी मिला के, या सिर्फ सीसी 1 करोड़ की है, तो 20 लाख रुपए आपको नेशनलाइज बैंक में अगर आपकी लोन है, तो वही बैंक आपको 20 लाख रुपए तक का लोन ऑफर कर सकती है बिकॉज ऑफ दिस कोविड-19 एडिशनल लोन। और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट नेशनलाइज बैंक ने तो 7.5% रखा हुआ है, सभी नेशनलाइज बैंक 7.5% में दे, प्राइवेट बैंक जो है उन्होंने 9.25% रखा हुआ है, क्योंकि उनको फीस भरना है, और नेशनलाइज बैंक की फीस गवर्नमेंट भर रही है ट्रस्ट की, इसलिए वो डिफरेंस है, फिर भी 9.25% में अच्छा रेट है। तो ये सभी एलिजिबल बिजनेस एंटरप्राइजेस को मिलेगा। ये स्कीम चालू हुई है 23 मई 2020 से 31 अक्टूबर 2020 को समाप्त हो जाएगी।
इस स्कीम में 100% गारंटी कवरेज बैंक को दिया गया है जो कि नेशनल क्रेडिट गारंटी ट्रस्टी कंपनी ने दिया है। क्रेडिट फैसिलिटी का मीनिंग यह है कि एनी एडिशनल वर्किंग कैपिटल टर्म लोन फैसिलिटी अगर बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, और अगर एनबीएफसी है तो सिर्फ एडिशनल टर्म लोन फैसिलिटी बिकॉज दे डोंट हैव द लाइसेंस फॉर बैंकिंग। और टू एलिजिबल बिजनेस एंटरप्राइजेस एमएसएमई बोरोवर्स माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस उसको भी मिलेगा। मुद्रा में अगर किसी ने लिया है उसको भी मिलेगा, सेपरेट लोन अकाउंट खुलेगा। अगर अभी किसी ने मुद्रा में 10 लाख रुपए लिए 20 लाख लिए है मुद्रा स्कीम के अंदर में प्राइम मिनिस्टर मुद्रा योजना पीएमएमवाई उसको भी 20% इसमें मिलने वाला। तो ये सब चीजें है ऑल एमएसएमई बोरोवर्स। इसमें कंडीशन क्या है थोड़ा सा ध्यान रखिए, जिसको 25 करोड़ की आउटस्टैंडिंग लोन है सभी बैंक मिला के, अगर उसकी 3 बैंक से लोन है उसी यूनिट की तो 25 करोड़ के अंदर होना चाहिए। इसमें आउटस्टैंडिंग बोला गया, सैंक्शन नहीं बोला गया है। सैंक्शन 30 करोड़ है लेकिन 29 फरवरी 2020 को अगर वो 25 करोड़ के अंदर है तीनों बैंक का एक्सपोजर मिला के तो एलिजिबल रहेगा, उसका टर्नओवर 100 करोड़ के अंदर होगा फाइनेंशियल ईयर 19-20 के लिए। यहाँ पे कई लोग अटक गए हैं, किसी का टर्नओवर अभी 120 से 110 करोड़ है वो अटक गया, उसकी लिमिट 20 करोड़ है। तो बाय वर्च्यू के टर्नओवर दे दिया, इसके लिए कई बार हमने साहब को कहा था, गडकरी साहब को भी, उन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी लिखा बिकॉज दिस कम्स अंडर द आरबीआई तो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंदर आता है। उन्होंने ये लिखा कि इस लिमिट को आप हटा दीजिए, आप 25 करोड़ की लिमिट रखना है तो रखिए, या फिर आप 20% तक रिस्ट्रिक्ट कर दीजिए, कोई भी अमाउंट का 250 करोड़ कर दीजिए बिकॉज एमएसएमई की डेफिनेशन 250 करोड़, तो टर्नओवर इधर भी बढ़ा दीजिए। और अभी तक वो हुआ नहीं है। आपका अकाउंट रेगुलर होना चाहिए, एग्जिस्टिंग अकाउंट एनपीए नहीं होना चाहिए, आपने 60 दिन पहले तक का ब्याज उसमें भरा हुआ होना चाहिए। एनपीए अगर हो गया तो आप एलिजिबल नहीं होगा। आपके जीएसटी रजिस्ट्रेशन कंपलसरी है इसके लिए, और इंडिविजुअल कैपेसिटी में अगर लोन दिया है तो स्कीम में कवर नहीं होता है। कौन से बैंक से मिलता है ये लिस्ट एक मैंने दी हुई है यहाँ पे, प्रेजेंटेशन मैं शेयर कर दूंगा जेडीएस ग्रुप के साथ तो आपको मिल जाएगा। लेकिन ऑलमोस्ट सभी बैंकों को कवर किया, सिर्फ कोऑपरेटिव बैंक अभी तक कवर नहीं हुई है इसके अंदर, लेकिन प्राइवेट बैंक, नेशनलाइज बैंक, शेड्यूल कमर्शियल बैंक सभी कवर हो चुके। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी कवर किए, फॉर एग्जाम्पल बजाज फिनसर्व, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस, श्रीराम हाउसिंग फाइनेंस, सुंदरम फाइनेंस, रिलायंस होम फाइनेंस, ये सब मन्नापुरम फाइनेंस, इंडिया बुल्स, ये सब कवर हो चुकी है। इसमें भी अगर आपका अकाउंट है, यहाँ से लोन है, चालू है आपका लोन, 29 फरवरी को जो बैलेंस होगा उसका 20% आप क्लेम कर सकते हैं, ले सकते हैं। सबको मिला के जो है वो 30 करोड़ होना चाहिए। और ये एग्जाम्पल मैंने दिए है कि अगर वो टर्नओवर में अगर नहीं बैठ रहा या ब्याज नहीं दिया या 25 करोड़ के ऊपर चले गया तो वो एलिजिबल नहीं होगा। टर्नओवर भी उसका 100 करोड़ के नीचे होना चाहिए, आउटस्टैंडिंग उसका सब बैंक मिला के 25 करोड़ के अंदर होना चाहिए तो उसको एलिजिबल होगा, और 20% मैक्सिमम मिलेगा। मैक्सिमम रेट 9.25% है इसका। अगर आरबीआई ने कभी आगे रेट बढ़ा भी दिया, जो आज लोन 7.5 में आपको मिला है नेशनलाइज बैंक से ये वाला, वो मैक्सिमम 9.25 के ऊपर कभी नहीं जाएगा। 4 साल का पीरियड है इसमें, एडिशनल प्रोसेसिंग चार्ज कुछ नहीं है, गारंटी फीस कुछ नहीं है, पेनल इंटरेस्ट नहीं है, बिल्कुल अच्छी स्कीम, इंटरेस्ट बहुत कम है। ये देखिए लोन टेनर इज 4 ईयर्स, 1 ईयर मोरेटोरियम पीरियड इज देयर, और बाकी का जो है वो 36 महीने में आपको वापस देना। मान लो आपने 1 करोड़ की लिमिट है, आपने 20 लाख रुपए इस स्कीम के अंदर लिए 7.5%, तो आपको वो 1 साल तक सिर्फ ब्याज देना है, और आखिरी के नेक्स्ट 3 ईयर्स में मीन 36 इंस्टॉलमेंट्स में, मंथली इंस्टॉलमेंट में उसे रीपे करना है 20 लाख। एडिशनल वर्किंग कैपिटल फैसिलिटी ग्रांटेड बाय जीसीएल शैल रैंक पारी पासो विद द एग्जिस्टिंग क्रेडिट फैसिलिटी टर्म्स ऑफ कैश। इसमें देखिए जो एडिशनल प्रॉपर्टी ले रहे हैं उसके लिए वो एडिशनल प्रॉपर्टी नहीं मांग सकते, क्लियर कट लिखा हुआ है, नो एडिशनल कोलैटरल शैल बी आस्क्ड फॉर एडिशनल फंडिंग अंडर द स्कीम। अगर कोई आपसे कोई बैंकर, आपका बैंकर अगर बोलता है कि ये एडिशनल पैसे जो हम दे रहे हैं आपको
स्कीम के अंदर, इसमें और आपको एडिशनल सिक्योरिटी देना पड़ेगा. यू कैन डायरेक्टली राइट टू द फाइनेंस मिनिस्टर, टू द आरबीआई गवर्नर, डायरेक्ट ट्विटर पे ट्वीट कर दो. ये स्कीम के अंदर स्पेसिफिकली प्रोवाइड किया और टारगेट दिया है मैडम, फाइनेंस मिनिस्टर मैडम ने टारगेट दिया है कि 3 लाख करोड़ पूरे बट के हो जाना चाहिए अभी 31 जुलाई के पहले. हालांकि टाइम है 31 अक्टूबर तक का, लेकिन वो बांट देना चाहते हैं. बैंक के पास लिक्विडिटी ज्यादा है, लेकिन अब लेने वाले कम हो. पूरा गारंटी ले रही है नेशनल क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट. अगर आपका अकाउंट एनपी हो गया, ये वाला नया 20% एडिशनल वाला, 75% ऑफ द गारंटीड अमाउंट तुरंत, 20 लाख अगर आपने लिए करोड़ पे, 20 करोड़ का 75%, 20 लाख का 75%, 15 लाख आप बैंक को तुरंत मिल जाएगा इस क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट से. बैलेंस 25% रिकवरी प्रोसीडिंग के बाद मिलेगा, यानी बैंक को कोई लॉस नहीं, कंप्लीटली सिक्योर्ड है. इवन दो दे आर नॉट टेकिंग एनी एडिशनल सिक्योरिटी, बट बाय बीइंग गारंटीड बाय दिस नेशनल क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट, दे आर फुल्ली सिक्योर. सो दे हैव नो हेजिटेशन इन गिविंग यू दिस एडिशनल फाइनेंस. अभी 22 जून का स्टेटस ये था, 3 लाख करोड़ रुपए एलोकेट किए थे, लेकिन बहुत ही ल्यूकवार्म रिस्पांस है, यानी बहुत रिस्पांस जो है बॉरोवर का बहुत कम है. बॉरोवर था गिविंग वेरी लेस रिस्पांस टू अवेल अंडर दिस स्कीम. अभी तक सिर्फ 25% ही हुआ है लोगों ने अवेल किया है, एमएसएमई ने बहुत कम किया अवेल. गवर्नमेंट का टारगेट है कि 31 अक्टूबर 2020 के पहले 3 लाख करोड़ पूरे हमें बांट देना है. इसमें देखिए एक क्वेश्चन है कि भाई मेरा अगर उद्योग आधार नहीं है तो क्या मैं स्कीम के अंदर में एलिजिबल नहीं हूँ? आप एलिजिबल है. ट्रेडर्स को भी ये स्कीम लागू है, सिर्फ उसकी एग्जिस्टिंग लिमिट होना चाहिए. ट्रेडर्स तो उद्योग आधार के अंदर एलिजिबल नहीं है, लेकिन उसको भी लागू है. C&F को भी लागू है, कॉन्ट्रैक्टर्स को भी लागू है, मैन्युफैक्चरर्स को भी लागू है. बट दे शुड हैव एग्जिस्टिंग फैसिलिटी विच शुड बी लेस देन 25 crores and turnover should be less than 100 crore and you have a GST registration आपको जरूरी. उद्योग आधार की आवश्यकता इसके लिए नहीं है इस स्कीम के लिए. एक जन का क्वेश्चन था कि मुझे मेरी बैंक 15% ही दे रही है, मेरी 1 करोड़ की लिमिट है, 15 लाख ही दे रही है, मैं 20 लाख मांग रहा हूँ, तो मैं बैंक की कंप्लेंट करूँ क्या? नहीं कर सकते. वहां पे अप टू 20% दिया है, तो बैंक का डिस्क्रिप्शन है. बैंक चाहे तो 5% भी दे सकते, 10% भी दे सकती है, डिपेंडिंग अपॉन योर पास्ट परफॉर्मेंस, डिपेंडिंग योर पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड, डिपेंडिंग ऑन योर क्रेडिट वर्थिनेस, योर कमिटमेंट टुवर्ड्स योर बिजनेस, ये सब देखते हुए वो अप टू 20% लिखा है. मैक्सिमम लिमिट 20% है, 15% भी ऑफर कर सकती है. इट इज अप टू यू टू गो एंड कन्विंस योर बैंकर्स. आपको कन्विंस करना पड़ेगा कि सर मेरा ये 15 लाख में नहीं होगा, मुझे पूरा 20 लाख दीजिए, मेरा ये काम है, मेरा ये एक्टिविटी बढ़ाना है, एक्सपेंशन करना है, जो भी आपके प्लान से वो आपको रखना पड़ेगा. बिकॉज बैंक्स विल बी यूजिंग प्रूडेंट बैंकिंग जजमेंट एंड बिजनेस डिस्क्रिप्शन, ड्यू डिलीजेंस करेगी वो आपके अकाउंट. यानी वो कोई कंपलसरी नहीं है कि 20% ही देना चाहिए, 20 के अंदर वो कितना भी ऑफर कर सकती है आपको या नहीं भी दे सकती, आपको बात करना पड़ेगा. लेकिन आप अभी उनको टारगेट है तो सब अच्छे अकाउंट जो एनपी ने सभी को ऑफर कर रही है, तो आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं. आई रन ए रिटेल शॉप, एम आई एलिजिबल फॉर कवरेज? यस यू आर एलिजिबल. ये कुछ प्रेजेंटेशन जब मैंने किए थे तो क्वेश्चन आया, तो उसका मैंने ये बना दिया. लेंडिंग बिजनेस के लिए अप्लीकेबल नहीं है. अगर कोई लेंडिंग बिजनेस कर रहा है, फिर फंड्स ले रहा है बैंक से, ऑलरेडी एग्जिस्टिंग लिमिट है, लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी है, तो उस पर उसको नहीं मिलेगा. अब इसमें हम अपना बनिया गणित भी नहीं लगा सकते कि भाई मार्केट का 18% का हुंडी का पैसा लिया हूँ, ये 7.5 पे मिल रहा, यहाँ से ले लेता हूँ और मार्केट को वापस दे देता हूँ, ये अलाउड नहीं है. दिस लोन इज बिकॉज ओनली बिकॉज फॉर दी फैसिलिटी टू रिपे हाई कॉस्ट डेट. दिस इज ओनली फॉर बिजनेस ऑपरेशन. दिस फैसिलिटी इज नॉट टू रिपे हाई कॉस्ट डेट. It should not be permitted for the purpose other than what is permitted in this. ये आपको ध्यान में रखना. दूसरा जो स्कीम था वो subordinated debt का था, stressed MSMEs के लिए. MSME can survive on thin margin and come under financial state at the slightest disruption.
अब ये लोगों ने कहा कि साहब आपने तो अच्छे अकाउंट की बात कर ली, उनको तो 20% मिल रहा है, लेकिन मेरा अकाउंट एनपीए हो चुका है, मैं पहले से ही तकलीफ में था, कोरोना तो अभी आया लेकिन मैं उसके पहले से ही तकलीफ में था और एनपीए हो चुका, और मैंने क्या कर, मेरा यूनिट चालू है लेकिन मेरा अकाउंट एनपीए है। तो उसके लिए ये स्कीम गवर्नमेंट ने निकाली है, जिसमें ये कहा गया है कि जो भी डिस्ट्रेस्ड एसेट है या डिस्ट्रेस्ड अकाउंट है आपका, उसमें जो प्रमोटर का कॉन्ट्रीब्यूशन है, आपका यूनिट चालू होना चाहिए, यूनिट बंद रहा तो आपको नहीं मिले, यूनिट चालू है लेकिन आपका अकाउंट कुछ कारण से एनपीए हो गया, कुछ आपको प्रॉब्लम्स आए लास्ट 6 मंथ्स में 12 मंथ्स में, आपका अकाउंट एनपीए हो गया और आप अभी उसको, अभी भी आपको यूनिट चालू है, आप उसको रिवाइव करके आगे बढ़ना चाहते हैं, तो आपके पास फंड्स नहीं है, आपको 75 लाख रुपए एक प्रमोटर को देंगे मैक्सिमम, और 15% आपके जितनी नेटवर्थ रहेगी उस फर्म के अंदर में उसका 15%, यानी प्रमोटर को इंडिविजुअल कैपेसिटी में देंगे, और प्रमोटर को इंडिविजुअल कैपेसिटी में देके प्रमोटर उसको एज ए इक्विटी आपके फर्म के अकाउंट में डालेगा, यानी आपका कैपिटल बना के वो आप डाल सकते हो, उसके लिए स्कीम है, और इसमें भी 85% गारंटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ली है फॉर अकाउंट्स अप टू 5 लाख, और 5 लाख के ऊपर 75% गारंटी, 7 साल में रिपे करना है इसको, ये जो आपको इंडिविजुअल लोन मिलेगा एज ए प्रमोटर, आपको इंडिविजुअल कैपेसिटी में लोन मिलेगा, ये 7 इयर्स का मॉरेटोरियम है और 10 साल में मैक्सिमम रिपे करना है, तो बहुत लंबी अवधि दी है ताकि आप वेल एस्टैब्लिश हो जाए, आपका बिजनेस वापस लाइन अप हो जाए, लाइन पे आ जाए। हु कैन अप्लाई फंक्शनिंग एमएसएमई विच आर एनपीए और आर स्ट्रेस्ड विल बी एलिजिबल फॉर अप्लाई, प्रमोटर्स ऑफ सच यूनिट्स कैन अप्लाई। फंक्शनिंग एमएसएमईज, बंद अगर है आपका, आपने बंद कर दिया, ताला लगा के घर में बैठे हो और आप बोलोगे मेरा एनपीए हो गया, मैं स्कीम में करता हूँ, ऐसा नहीं, आपका ऑपरेशन चालू होना चाहिए, आपके ऑपरेशंस चालू होना चाहिए यूनिट के, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, भले आपका अकाउंट बैंक के अंदर में एनपीए हो चुका है, और आपको अप्रोच करना है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स, कोऑपरेटिव बैंक्स में ये स्कीम नहीं दी गई, नेशनलाइज बैंक, शेड्यूल कमर्शियल बैंक, वहां अप्रोच करके इसका बेनिफिट लेना है। एक फंड ऑफ फंड्स है, ये फंड ऑफ फंड्स है, इक्विटी फंडिंग, गवर्नमेंट इक्विटी पार्टिसिपेशन करना चाहता है, उसके लिए ये स्कीम निकाली है, जिससे फंड ऑफ फंड्स स्कीम के तहत लिया गया है। फंड ऑफ फंड्स में यही कहा गया है कि फंड्स ऑफ फंड्स विल प्रोवाइड इक्विटी फंडिंग फॉर एमएसएमई विद ग्रोथ पोटेंशियल एंड वायबिलिटी विद द अल्टीमेट एम ऑफ ये एनकरेज, यानी जो प्रॉमिसिंग एमएसएमई यूनिट है, जो अभी टेक ऑफ स्टेज में है, जिन्होंने लास्ट 3 इयर्स में अच्छा परफॉर्मेंस दिया है और अभी ऊंची उड़ान भरना चाहते हैं, तो उनके लिए ये स्कीम उन्होंने लिया है कि इक्विटी पार्टिसिपेशन गवर्नमेंट करेगी और उनको एमएसएमई स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्ट करने के लिए भी प्रोत्साहित करेगी। वीसीपी फर्म्स डू अर्ली स्टेज फंडिंग बट वेरी फ्यू ऑफ देम प्रोवाइड ग्रोथ स्टेज फंडिंग, यानी ग्रोथ स्टेज पे देने वाले कम है, स्टार्टिंग में पैसे मिल जाएंगे वेंचर कैपिटलिस्ट प्राइवेट इक्विटी फर्म को, लेकिन जब आपका टेक ऑफ स्टेज है तब फिर आपको जो पैसे लग रहे हैं तो फंड करने के लिए लोग कम है, इसलिए गवर्नमेंट अपना इंटरवेंशन करके जो फंड बनाया 10,000 करोड़ का, उसमें से आपके यूनिट में मान लो 10% स्टेक लेंगे, आपके कैपिटल है 5 करोड़ की, तो 50 लाख रुपए गवर्नमेंट डालेगी उसमें आपको यूज करने के लिए, वो इक्विटी रहेगा उसमें, कोई ब्याज आपको देना नहीं है, एज ए इक्विटी पार्टिसिपेशन वो करना चाहते हैं। इसमें एक मदर फंड रहेगा जो गवर्नमेंट के अंडर में रहेगा और डॉटर फंड में वो इन्वेस्ट करेंगे छोटे छोटे, और इसमें हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल वगैरह सब इसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे। हु कैन अप्लाई, ऑल एमएसएमईज आर एलिजिबल, सभी एमएसएमई इसके लिए एलिजिबल है। कैसे अप्लाई करना है इसकी डिटेल्ड गाइडलाइन अभी आने की, लेकिन जो गाइडलाइन आई है तो इन्वेस्टर फंड्स ऑन बोर्डेड एंड रजिस्टर्ड विद प्रपोज फंड ऑफ फंड्स, नो ग्लोबल टेंडर अप टू 200 करोड़, ऑलरेडी मैंने डिस्कस किया है कि 200 करोड़ रुपए तक का कोई भी ग्लोबल टेंडर नहीं आएगा, और उसके लिए न्यू बिजनेस एवेन्यूज फॉर इंडियन एमएसएमईज विल गेट ओपन एंड द लेवल प्लेइंग फील्ड फॉर द एमएसएमईज विल बी देयर अप टू टेंडर ऑफ ₹200 करोड़। एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है एमएसएमईज को इस टेंडर को एक्वायर करने,
45 डेज के अंदर डायरेक्शन दे दिए गया है कैबिनेट सेक्रेटरी को, एक्सपेंडिचर सेक्रेटरी को, एमएसएमई सेक्रेटरी को, पेमेंट रिलीज होना चाहिए सभी एमएसएमई का। आज ये स्थिति है कि सिंगल अगर मेल भी डाल दी हमने कोई गवर्नमेंट कंपनी को या पीएसयू को एमएसएमई ने कि मेरा पेमेंट नहीं आया और आई एम गोइंग टू अगेंस्ट यू इन द अपील, तो वो हिल जाता है, तुरंत रिप्लाई आता है। जो फोन नहीं उठाते थे 15-20 बार फोन करने के लिए, पेमेंट के लिए कोई बात नहीं करते थे, उनका तुरंत रिप्लाई आ रहा है। ये स्थिति एक इसकी वजह से हो चुकी है, बिकॉज गवर्नमेंट इज वेरी वेरी पर्टिकुलर दैट एमएसएमई शुड गेट द पेमेंट विद इन 45 डेज। तो ये सब चीजें आपसे शेयर करना था, ये सब चीजें आपके समक्ष रखना था। जेडीएस ग्रुप ने बहुत अच्छा मौका दिया मुझे और आई एम वेरी मच थैंकफुल टू जेडीएस ग्रुप ऑफ कंपनीज। और अभी थोड़ा मुश्किल दौर चल रहा है, लौट आएंगी खुशियां, अभी गमों का शोर है और थोड़ा सब्र करो मेरे दोस्तों, ये इम्तिहानों का दौर है। तो इम्तिहान हमारा चालू है, इम्तिहान में हम जरूर अवश्य सब साथ साथ है, सब अवश्य पास होंगे और बाहर निकलेंगे और अच्छा एक एमएसएमई का हमारा जो कंसेप्ट है, जो आत्मनिर्भर भारत की संकल्पना है, उसे साकार करेंगे। इसी उम्मीद के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। जीवन के रास्ते हमेशा गुलजार रहे, चेहरे पे आपके सदैव मुस्कान रहे, देते हैं यही दुआ दिल से हमेशा आपको, आपकी जिंदगी में सदा खुशियों की बहार रहे। ये जुल्फेश शाह, मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे शेयर किया हूँ। बहुत बहुत आभार सहज का और कोऑर्डिनेटिंग दिस इवेंट, और ज्योतिन्द्र भाई का थैंक यू वेरी मच। ओवर टू यू सहज। जिंदगी में सदा खुशियों की बहार रहे, ये जुल्फेश शाह, मेरा मोबाइल नंबर यहाँ पे शेयर किया हूँ। आवाज नहीं आ रही है। हेलो जुल्फेश। हाँ आवाज आ रही है। हाँ आ रही जुल्फेश। हाँ आ रही है सर। जुल्फेश। हाँ आ रही आ रही। जुल्फेश थैंक यू वेरी मच। यस सर। थैंक यू वेरी मच जुल्फेश भाई। ओके थैंक यू। बहुत अच्छा एजुकेट किया लोगों को और आशा रखते हैं कि सब ये स्पीच का फायदा उठा है और जुल्फेश भाई हमेशा तत्पर रहते हैं सबको हेल्प करने के लिए। जुल्फेश भाई गलत तो नहीं बोल रहा ना? नहीं नहीं बिल्कुल बराबर। आवाज नहीं आ रही जुल्फेश? आ रही आ रही। हेलो आ रही है। हेलो हेलो क्या हो गया? हेलो जुल्फेश। हाँ बोलिए। आवाज आ रही है क्या? हाँ आवाज आ रही है आपकी। मैं बोलता जाओ ये स्पीकर। हेलो बोलिए ना। जुल्फेश भाई। हाँ आ रही ना आवाज आ रही है। अभी किसी को सवाल पूछना है तो पूछ, सवाल पूछना है तो पूछ। हेलो आवाज नहीं आ रही। जुल्फेश भाई अभी बार बार हाथ में नहीं आएंगे। हेलो पेमेंट का जो इंटरेस्ट ऑन डिलेड पेमेंट एक्ट है उसमें शायद एक गलती है जो एमएसएमई एक्ट में वो स्मॉल एंड माइक्रो। स्मॉल एंड माइक्रो लिखा है उसको गलती है। एमएसएमई नहीं होने से फैसिलिटेशन का कोई भी केस हैंडल नहीं कर रही है। करेक्ट। फैसिलिटेशन काउंसिल एडमिट नहीं कर रही है मीडियम स्केल का। राइट बराबर। जुल्फेश भाई हाँ जी। कैन यू हियर मी? या सर आई एम, वी आर हैविंग प्रॉब्लम, वी आर मीडियम स्केल। ओके। और हम लोग समाधान पोर्टल है, समाधान पोर्टल है दैट इज मेड ओनली फॉर द माइक्रो एंड स्मॉल।
So how do we approach for the payment? The delayed payment the contractors. Mahesh bhai, can you hear me? Yeah. Have you understood my query? Yeah, we have already submitted to MSME minister to add medium also in this Ramadan. Because as of now only micro and small are eligible for We don't have any other choice other than we have to go for civil suit with the government or the government. We have to go for civil suit if they are not paying. Oh my God, they are harassing also. आपका manufacturing है कि service है? सर contractors हैं सर हम लोग. Contractors. तो medium के लिए दिक्कत है, लेकिन अभी ये नई definition में आप आ जाएंगे ना micro small में. नहीं, we are not in micro and small. अच्छा, turnover ज़्यादा रहेगा. Turnover ज़्यादा है सर. अच्छा. तो अभी ऐड करने के लिए बोला है, वो दिक्कत तो है क्योंकि उसमें ऐसा ही बोला है. यहाँ लोकल डीआईसीज में भी इन लोगों ने यही बोला कि अभी प्रपोजल ही नहीं आ रहे मीडियम के, तो हम आगे क्या अप्रोच करें? नहीं, हाँ, नो, वी हैव टू गिव अ कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन आल्सो. ये तो बड़ा टाइम टेकिंग चीज हो जाएगा. टिल देन तब तो मीडियम वाले इमीडिएट तो अभी कुछ दिख नहीं रहा, लेकिन जितने जल्दी हो सके वो आ जाए. मेल वेल लिखने से कोई फायदा नहीं होगा. मेल लिखे है सर हमने रिटर्न रिप्रेजेंटेशन भी दिए है, बट अब वो एक्ट जब रिवैम्प होगा तभी आएगा वो. ओके ओके, एनीवे यू आर वेरी गुड सर, थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. तो जुल्फेस भाई, थैंक यू वेरी मच. आपने बहुत अच्छा एजुकेट किया लोगों को, और मेरे हिसाब से अभी एमएसएमई के लिए अच्छा दरवाजा खुल गया है. बिल्कुल, हम लोग अभी इसका फायदा उठाने की कोशिश करेंगे. और जुल्फेस भाई हमेशा अपने को हेल्प करने के लिए तैयार रहते हैं. ये जो अपनी रिवीजन हुआ है डेफिनेशन में, पहले तो 100 करोड़ की लिमिट थी मीडियम्स के, उसमें उन ये सब ही हैज ऑलरेडी डन दिस मेरे ख्याल से. सही बात है जुल्फेस भाई. अब ये जो एक एक एक, एक जो क्लॉज है वो आड़े आ रहा है अपने, बिल्कुल जो स्मॉल एंड मीडियम, अरे स्मॉल एंड माइक्रो जो लिखा है, ये पूरा एमएसएमई एक्ट बरोबर है. ओनली डिलेड ऑन डिलेड पेमेंट, इंटरेस्ट ऑन डिलेड पेमेंट का जो एक्ट है उसमें उन्होंने लिखा है वो अमेंड करना भूल गए ऐसा लगता है. एक्ट एमएसएमई है पर उसमें खाली स्मॉल एंड माइक्रो लिखा है, तो उसका मतलब है मीडियम उसमें नहीं आएगा, तो अपने को उसके लिए एग्रेसिवली रिप्रेजेंट करना पड़ेगा. बराबर, वो आप ही हेल्प कर सकते हो उसमें. श्योर, थैंक यू, बिल्कुल करेंगे. तो अभी अपन कंक्लूड करें इसको. या सर्ज को पूछ लीजिए. सर्ज अभी कंक्लूड करें, ए रहा सर्ज तो इधर ही है. Thank you everyone for attending the session, and I am very much thankful to Zulfesh bhai for making this event so successful. और उनका knowledge और अनुभव से आप लोगों को सबको फायदा मिला होगा, मैं उम्मीद करता हूँ. और आगे भी आप Zulfesh bhai की services ले सकते हैं, उनका अनुभव से आपका business की growth होगी और development होगा. तो knowledge का और services का फायदा लीजिए. Thank you very much. Thank you Zulfesh bhai. Thank you. आवाज बनना चलो जाएगा.